Hare Krishna. Hare Krishna. Before we begin, are there any people who have come for the first time to this program? Hare Krishna. Okay, one. Hare Krishna. First time? Okay. Hare Krishna. So we'll first begin by very brief introduction of yours. Aapka naam, what's your name? And then how many years you have been in Melbourne? And what's your profession? And what do you expect from the program? I repeat, your name, how many years in Melbourne, your profession, and what do you expect out of this program? You can even say who got you here. Okay, we'll begin with you. With me? Yes. Sure. My name is Arjuna. Here, I live in Melbourne for nearly 10 years more. I work in the superannuation industry, so I work with vulnerable members who is victim of domestic violence and those kind of people. And what I'm trying to get... Okay, I hope you guys can hear me. Okay. Sorry, my name is Arjuna. I'm in Melbourne for nearly 10 plus years, even more. I work in superannuation industry. And I guess I just need a peace of mind. My daughter is here with me, so I'm sure she will get... Okay. Some sort of information. I heard in advertisement superannuation gives peace of mind. No? Not for the role, Ajay. LIC also said, no? Yoga, Kshema, Mahamya. You remember the Doordarshan ad? Yeah. Not for the role, Ajay. Not for the role. You are saying no. You are from the industry. Okay. Yeah. Thank you. Thank you. Welcome. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Sorry, you have to get up. हरे कृष्णा मेरा नाम सोनम है और मैं सोनम जी हरे कृष्णा और मैं फुटचक्री में रह रही हूँ. मैं हॉस्पिटैलिटी डन कर चुकी हूँ. 2019 में यहाँ आई थी. तो अब मैं कृष्ण जी से इंडिया से ही जुड़ी हुई हूँ, बट यहाँ अभी नहीं मिला था कोई, तो निधि जी ने मेरे को बताया यहाँ के लिए. हाँ जी, तो मैं यहाँ जुड़ना चाहती हूँ. बहुत अच्छी बात है, हम सब वही कोशिश कर रहे हैं कृष्ण भगवान से जुड़ने की. हम एक दूसरे की मदद करेंगे. आप सिर्फ आते रहिए बस. थैंक यू सो मच. वेलकम. माय नेम इज करण गौड़. करण गौड़ हमारे हस्बैंड वाइफ है. आप भी आप लोग साथ में आए. ओके, वेरी नाइस. वेलकम. I think somebody else was there. First time. Somebody was there this time. Yes, there. Hare Krishna. Hare Krishna. Myself Vishal and I come with my family. Kahan pe aap? Actually, she's here. Oh, okay. I was actually searching for her. Okay. So, actually, I work as an engineer in the engineering company. And you work as an engineer? So, yeah. Okay. So, which engineering? Mechanical? Mechanical. So, we are in Melbourne since last 6 months. Okay. Recently moved from New Zealand. Okay. Yeah. So, actually, we got reference to Sumit and Jared. Sumit Sandhi and Jana. Okay. Yeah. Okay. And what do you, which company is it? What do you do mechanically? We do manufacture transformers. Transformers, acha. Transformers. Okay. अभी घर में लाइट रहे. घर में लाइट, घर पे लाइट है. और जीवन में थोड़ी लाइट रहे, इसलिए हम लोग यहाँ. जीवन में लाइट इधर आएगा, दैट्स योर एक्सपेक्टेशन. वेरी गुड. ठीक है, यहाँ भी हम लोग ट्रांसफॉर्म करते हैं. ओके, माता जी आप इफ आई वांट टू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ. मायसेल्फ रोशनी पटेल. I'm working as a sales coordinator for an equipment rental company, and we just moved here. Okay. 6 months ago, and we want to learn a lot in the life rather than wasting our Friday night. Like, let's learn something new. Okay. I heard that the Bhagavad Gita program is running here, and I have never learned Bhagavad Gita before, and I'm really interested. वेरी हैप्पी, वेरी हैप्पी. आप ऐसा बोल रहे हो तो मेरा खून और दौड़ रहा है. थैंक यू सो मच. वेलकम. बिग वेलकम.
Anyone else for the first time who hasn't introduced himself or herself? Me? Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you for the mic actually for starting to work. So, my name is Lakshman Singh Prabhuji. Hare Krishna. Hare Krishna. I've been in Melbourne since 2016. I'm a research scholar. Presently, I'm teaching at Victoria University. Okay. Life science researcher basically, and I was introduced to this place by someone called Rajat. Oh, Rajat Sharma, okay. Hmm. We met him at Hare Krishna Valley a few months ago, and that's how it started actually. So yeah. I'm glad we planned for that trip. Very good, very good. Welcome. It's so nice to have you in this program. Yeah. Thank you. Yeah. And I'm here along with my wife, Sonia, who's sitting there. Okay. And my kid. Does she? Oh, yeah, yeah. After, you pulled him here today, is it? Ah, okay. Well, I wouldn't say that, but yeah. Oh. Very nice. Thank you so much for coming. Thank you. All right. So, sab kuch hai. Life science hai, transformation, everything. Bhagavad Gita is all about these things only. Correct? Hospitality. Sab kuch hai. All right. So, very quickly, today we wanted to discuss Vedic cosmology. Okay? Vedic cosmology. Why is Vedic cosmology very important? English is okay with everyone? Yeah, thoda Hindi chodna hi padega mujhe. हिंदी छोड़ना पड़ेगा थोड़ा बहुत हिंदी इज ओके विद एवरीवन थोड़ा इंग्लिश छोड़ देता हूँ बीच में चलेगा बिंदास हाँ किसी को हिंदी कोई साउथ इंडियन कोई कन्नड़ा तेलुगु हिंदी नहीं आता है हाँ कोई नहीं है ना ऐसा ठीक है वेरी गुड हाँ हिंदी में थोड़ा भाव आता है थोड़ा भाव आता है ना ओ यस वी हैव अ न्यू मेंबर हियर हरे कृष्णा सो वी जस्ट फिनिश इंट्रोडक्शन बट या यू कैन डू इट वी वुड स्टिल लाइक टू नो यू Hare Krishna, I am Siddharth from Coimbatore, India. I just moved here a week back. Okay. And, I'm visiting Guru Prabhuji and his family. Oh, okay. I have come along with them today. Okay. I am here to study for a study master's course for 2 years. So you are going to be here for some time? Yeah. Yes. Very nice. Okay. And thank you. Which you need? Monash. Okay. And master's in what? Sorry. Health data analytics. Health data analytics. Wow. Yes. Okay. Good. Okay. So, how many? When did you come? You said. One week back. Yes, sir. Very good. Guru Prabhu has been pretty persuasive. पढ़ा मटर हमला. Tamil ना? Tamil. Me too. All right. But I'm not going to speak in Tamil because nobody will understand. No problem. So they just told, I just asked if anyone from South India, can I do Hindi? And everyone said, yeah, Hindi, and then you walked in. You're okay with Hindi? Hindi is fine. Very good. Very good. In Coimbatore nowadays people speak Hindi? Yes, sir. No? Little bit English. Mataji said little bit English for you. So Hindi and English is fine. Then. Hindi and English is good. Mixing? Hindi English. Both of them naturally. Okay. Alright. So, just quickly for the benefit of the newcomers, there are few things that we discussed in the previous class. Pichle classes mein humne kuch cheezein discuss ki. Pehla ये है कि हम शरीर नहीं है हम ये शरीर नहीं है मैं ये हाथ नहीं हूं मैं मेरा कान नहीं हूं ये कान मेरा है लेकिन मैं कान नहीं हूं ठीक है तो कान किसका है जो ये शरीर के अंदर वास करता है द रेजिडेंट ऑफ दिस बॉडी इज हु आई एम नॉट दिस बॉडी ओके दिस इज माई ईयर राइट आई एम नॉट दिस ईयर राइट सो दिस इज वन कंक्लूजन सेकेंड कंक्लूजन वी डिड इन दिस क्लास वॉज दैट वॉट इज डेथ डेथ सिंपली मीन्स दैट लाइक अ टेनेंट जैसा हम ये शरीर में रहते हैं मृत्यु का मतलब क्या है ये शरीर हम छोड़ते हैं और दूसरा शरीर धारण करते हैं ठीक है ये शरीर को त्याग करके दूसरा शरीर धारण करते हैं ये सेकेंड ट्रूथ ठीक है ये हमने देखा तीसरा हमने ये जाना थर्ड थिंग दैट वी रियलाइज वी डिस्कस इज व्हाट इज द गोल ऑफ ह्यूमन लाइफ ये मनुष्य जीवन का लक्ष्य क्या है हम लोग क्यों जी रहे हैं राइट
तो भगवत गीता के हिसाब से हम बात कर रहे हैं। तो कृष्ण भगवान ने क्या बोला है भगवत गीता में, मनुष्य जन्म को आर्थिक कार्यों में व्यस्त गंवाना नहीं, डोंट वेस्ट योर ह्यूमन लाइफ सिंपली चेजिंग वेल्थ विमेन वाइन, डोंट वेस्ट योर मनी इन जस्ट चेजिंग प्रेस्टीज, राइट? क्यों क्यों? क्योंकि दिस बॉडी हैज बीन गिवन टू अस फॉर अ पर्पस, ये जो शरीर हमको दिया गया है इसका एक हेतु है, इसके पीछे कुछ कारण है, ये शरीर दिया गया है। जैसा ये मेरा आईफोन है, ठीक है, अच्छा दिख रहा है सर, एकदम स्क्वायर। कल अगर मेरे वाइफ ने बोला जरा कपड़ा धो के आना, तो मैं इसको लेके साबुन लगाऊंगा तो चलेगा क्या? ऐसा चलेगा? कपड़े को साबुन लगाने में काम आएगा? बोलेगा वो भी साबुन ऐसे ही है, ये भी ऐसे ही है, चल लगाता हूं इसको। ऐसा नहीं होगा ना, आई कैंट यूज दिस एज अ सो एज एज अ टूल टू वॉश क्लोथ्स। देर इज अ पर्पस फॉर विच दिस हैज बीन बिल्ट। व्हाट इज द पर्पस फॉर दिस विच हैज बीन बिल्ट? फॉर कम्युनिकेशन, राइट? एक दूसरे से बात करने के लिए बनाया गया है। इसको उठा के कुछ और कार्य में लगाऊंगा तो फिर ये व्यर्थ हो जाएगा ना, मेरा आईफोन ये चलेगा भी नहीं बराबर, करेक्ट? जैसे वैसे ही ये मनुष्य शरीर हमको जो मिला है ये एक मशीन है, ये मशीन का इस्तेमाल हमको सिर्फ आहार निद्रा भय मैथुनम ये चारों चीजों में नहीं लगाना चाहिए। आहार मतलब सिर्फ खाना, बाद में सोना, बाद में बच्चे पैदा करना, राइट? या बाद में अपना बैंक बैलेंस बढ़ाते रहना डर डर के कि मेरा क्या होगा मेरा क्या होगा। ये पूरा दुनिया इसी में चल रहा है, 99.9% इसी में लगे हुए लोग। ओके, पीपल आर एंगेज्ड इन सिंपली ईटिंग स्लीपिंग मेटिंग एंड डिफेंडिंग। ओके, दैट्स नॉट द पर्पस ऑफ ह्यूमन लाइफ। तो कृष्ण भगवान बोलते हैं अर्जुन को, ये ह्यूमन लाइफ का पर्पस क्या है? इसका पर्पस ये है, इस शरीर को ये शरीर ये यंत्र दिया गया है जो हमको इस संसार सागर से निकालेगा बाहर। ये शरीर क्या है? ये एक रॉकेट है जो हमको लेके जाएगा सीधा। लेकिन आप पूछोगे जाना कहां है? कहां जाऊं मैं? यहां से तो निकलेंगे, जाए तो जाएगा, करेक्ट है ना? ये सवाल आएगा ना मन में, ठीक है? उसके लिए वैदिक कॉस्मोलॉजी हम बताएंगे कहां जाना है, ठीक है? सो क्या मैं ये संसार में हमेशा खुश नहीं रह सकती हूं? क्यों मुझे यहां से निकालने पे तुले हुए? मैं तो खुश हूं, मेरे तो पीआर आ गई है, मेरे को सिटीजनशिप हो गया है, मैंने तो फर्स्ट घर ले लिया है, भगवान के दया से इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी भी ले ली है हम लोगों ने, मेरे हस्बैंड को प्रमोशन भी मिल गया है, बच्चों को वो सोच रहे थे बच्चे कुछ पढ़ाई वढ़ाई पहले नहीं करते थे लेकिन अभी तो बच्चे को ग्रामर स्कूल में एडमिशन भी मिल गया है। और क्या चाहिए लाइफ में? और कुछ है? बाकी कुछ बोला नहीं मैंने। गाड़ी भगवान के दया से रेंज रोवर भी खरीद लिया है हम लोगों ने, नेबर लोग भी बोल रहे थे कितना अच्छा गाड़ी है, अच्छा लगता है, मैं और मेरे पतिदेव ऐसा बैठ के ऐसा पतिदेव ऐसा गॉगल्स डाल के ऐसा एक हाथ से चलाते हैं कितना अच्छा लगता है। और हम लोग ने सेल्फी लेके हम लोग ने भेज भी दिया गांव में, लोग बोल रहे कितना तरक्की की तुम लोगों ने ना, हम लोगों को भी ऐसा मिलता तो कितना अच्छा था, वो सुनकर इतना अच्छा लगा हमको, राइट? वी फेल्ट सो बैड सो गुड व्हेन एवरीवन थॉट टोल्ड दैट यू आर सो सक्सेसफुल, व्हाट रोड्स इन मेलबर्न, ठीक है? ये सब अपना जीवन ऐसे चलता है, बराबर है? ये सब कुछ यही जीवन है। और इसके बाद क्या होगा? ऐसे ही हम तुम युग युग साथ में जीते रहेंगे, खुश, द एंड हो जाता है मूवी में, और हीरो और हीरोइन पेड़ में चले जाते हैं, अंत मूवी हो गया, सब लोग घर पे आ गए खुश, अच्छा है, जरीना वहाब और कौन है कौन हीरो, अमोल पालेकर का शादी हो गया। ऐसा नहीं होता है जीवन में, क्योंकि ना चार चीज प्रॉब्लम है ये लाइफ में, वो हमने डिस्कस किया, चार चीज ना, ये सब जो चल रहा है ना अपना चक्कर, जो खुशियों का चक्कर है, ये चार चीज ना उसको बंद कर देता है, यही प्रॉब्लम है दुनिया में। क्या चार चीज है? You are not PhD in this. Birth, disease, old age, death. जन्म, मृत्यु, जरा, व्याधि, ये चार चीज, birth, death, old age and disease, ये हमारी तमाम खुशियों को ये खत्म कर देता है, ठीक है? ये प्रॉब्लम है, इसके लिए हमेशा इस जगत में हम खुश नहीं रह सकते हैं। उसमें क्या है, ठीक है ना, जितना खुश रहेंगे उतना रहेंगे, बाद में मृत्यु के बाद अगले जन्म में वापस खुश रहेंगे, बराबर है ना? ऐसा भी आपका मन बोल सकता है, बोल सकता है ना ऐसा, व्हाट्स द बिग डील, व्हाई यू आर ऑलवेज मेकिंग टेलिंग मी दैट यू नो दिस इज अ मिजरेबल प्लेस, आई ओके ओके फाइन, डेथ कम्स टू एवरीवन, आफ्टर डाइंग आई अगेन लिव, उसमें क्या प्रॉब्लम है? व्हाट इज द आंसर? कम ऑन टेल मी अदर्स हु हैव अटेंडेड द क्लास, नाउ योर डेप्थ ऑफ अंडरस्टैंडिंग, नाउ इट्स नॉट मेमोरी, इट्स योर अंडरस्टैंडिंग, कितना अंदर लिया है सर? प्रोबेबिलिटी जीरो। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड, 90% मार्क्स, ठीक है?
क्योंकि अगले जन्म में मनुष्य जन्म मिलेगा, इसका गारंटी क्या है भाई? इन द नेक्स्ट लाइफ टाइम इज देयर अ गारंटी वी विल बी बोर्न इन द ह्यूमन स्पीशीज? इज देयर अ गारंटी? नो, नो गारंटी. एनालिटिक्स, इफ यू डू एनालिटिक्स, ह्यूमन पॉपुलेशन इज 8 बिलियन. ह्यूमन पॉपुलेशन 8 बिलियन होता है, 8 बिलियन. और एनिमल पॉपुलेशन कितना है? अनगिनत. तो अगले जन्म में इवन मक्खियां भी देखोगे तो ह्यूमन पॉपुलेशन से बहुत ज्यादा है. हम ये सोचते नहीं है कि हम अगला जन्म में मैं भी मक्खी हो सकता हूँ, मैं भी कुत्ता पैदा हो सकता हूँ. हमको ऐसे लगता है हम मेलबर्न में आएंगे अगला जन्म में. ऐसा कुछ होने वाला कोई गारंटी नहीं है ऐसा, ठीक है? तो अगला जन्म में अगर ऐसा प्राणी की योनि में जन्म मिला तो ये भी सवाल आ सकता है. ऐसा लॉजिक ही है, इसको कोई साइंटिस्ट ना नहीं बोल सकता है, करेक्ट? लेकिन किसी ने बोला नहीं, अगला जन्म आपको मनुष्य जन्म ही मिलेगा, गारंटी. तो खुश हो जाओगे आप? नेक्स्ट लाइफ टाइम समबडी इज गारंटिंग, ओके, यू विल हैव ह्यूमन लाइफ, मनुष्य पैदा हो गए, तो खुश हो गया, नाचोगे क्यों? लेकिन वो बाद में क्या बोलेगा, न्यूज कहां पे मिलेगा? सीरिया में. सीरिया में ह्यूमन लाइफ मिलेगा आपको. ठीक है, अफगानिस्तान में पैदा हो जाओ, क्या बड़ी बात है, वहां भी तो लोग खाते हैं सोते हैं. तो आपको चलेगा? बोलेगा नहीं. आप बोले, फिर बोले अच्छा ठीक है इंडिया में चाहिए. अरे इंडिया में जन्म चाहिए तो मेलबर्न में क्यों आया मैं ये जन्म में? तो बोलेगा मेलबर्न में चाहिए. मेलबर्न में चाहिए तो फिर शायद शायद तुरक में चाहिए. हाँ तुरक में चाहिए. लेकिन तुरक में चाहिए तो प्रॉब्लम ये है कि फिर शायद इस जन्म में एक पति एक पत्नी शायद न हो, करेक्ट? फाइनेंशियल ईयर में चेंज हो जाता है एक कंट्री में. Was she your spouse for the entire financial year? Tax form में लिखा है ना? तो ऐसे संस्कार के कंट्री में आप जन्म ही लेना चाहते हो, बच गए कि हम यहाँ पे जन्म नहीं लिया, करेक्ट ना? हमको लगता है हम क्या सोचते हैं हमेशा, प्रभु जी यू नो मेनी मेनी पीपल कम लाइक दिस, प्रभु जी यू नो, प्रभु जी छोड़ो, मेरा ऑफिस में फ्रेंड है उसको उसको भगवद गीता कभी आता नहीं, उसको 50 बार क्लास में बुलाया, जग्गू टाइम ही नहीं है यार, बहुत बिजी है. फिर एक दिन खुद आया, तेरा क्लास कब होता है यार? मैं बोला फ्राइडे वाइडे को होता है. बोला मैं भी सोच रहा हूँ यार, बच्चों को संस्कार देना चाहिए यार, बच्चों ने भगवद गीता पढ़ना चाहिए यार. मैंने बोला तू पढ़ेगा? मेरे पास कहाँ टाइम है. मैं बोला T20 देखता है? बोलता है हाँ. टेस्ट मैच देख रहा है इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया? हाँ देख रहा है ना. लेकिन भगवद गीता पढ़ने के लिए टाइम नहीं है. सलमान खान का मूवी देखने के लिए टाइम है उसके पास, सबके लिए टाइम है. भगवद गीता पढ़ो बोलेगा तो टाइम नहीं है, बच्चों की भी तो पढ़ाई करनी है ना, ये सब चलो ड्यूटी है. हाँ यस, इंग्लिश विच माता जी? ओ सॉरी, ओके ओके, बट इट्स ऑल रिवीजन, बट आई कैन स्टॉप यू एंड आस्क योर क्वेश्चन. Okay. Okay, but you're able to follow a little bit what I'm talking about? A little bit, yeah. Slowly you'll get it. Yeah. Okay. By the time this goes, whether Bhagavad Gita or not, you'll learn Hindi. Yeah. But my style of Hindi is absolute, I don't know what, Bombay wala Hindi. Okay. Kya bola tha main, bhul gaya. Kahan pe the Syria? Salman Khan. Salman Khan. A friend example. हाँ मेरा फ्रेंड, हाँ ओके वो फ्रेंड, हाँ वो ये सेम फेलो ओजस्वी प्रभुज बॉस, वो मेरा फ्रेंड है, पहला लैब में था मेरे साथ. सो यू नो दिस गाय, तो ये कब से बुला रहा हूँ और यहाँ भी बुलाया, मंदिर में भी एक दिन आया. अरे अरे कृष्णा, तो ओजस्वी प्रभु ने बोला अरे प्रोग्राम है पक्का होंगे यार गुजराती में, चौकस चौकस कोई बोलता है ना, आई डोंट बिलीव इन, मेरे को चौकस बिल्कुल मत बोलना. आज तक जो भी चौकस बोला है मेरे को टोपी घुमाया है उन्होंने, कभी आया ही नहीं इधर, ठीक है? ओके चौकस है तो हाँ देखता हूँ ना, भगवद गीता में बोलाएंगे तो क्या बोलेंगे लोग? हाँ देखता हूँ मैं बोलता हूँ आपको, बोलता हूँ मैं आपको, मैं बोलता हूँ मतलब क्या, आई विल कॉल यू डोंट कॉल मी. ये प्रॉब्लम है, वी आर स्पिरिचुअली लेजी. वी आर वॉट? हमको कुछ फर्क नहीं पड़ता, हमको बोलेगा आगे गटर है बता गिरू ना, क्या प्रॉब्लम है, हड्डी पसली टूटने वाले हैं बेटा, ठीक है देखा जाएगा. हम लोग ऐसे हैं, ठीक है, जब भी टूटता है ना लेकिन बोलते हैं ए भगवान क्या हो गया भाई, हड्डी पसली टूट गया है क्या नहीं तू, यू नो भगवान को पहला ब्लेम करेंगे हम लोग,
सो दिस इज हाउ आवर मेंटेलिटी इज लाइक दैट. वी आर स्पिरिचुअली लेजी. हमको जानना ही नहीं है कि जीवन का मकसद क्या है. लेकिन आप लोग ऐसे नहीं हो. आप लोग आए ना प्रोग्राम. मैं किसी और के बारे में बात कर रहा हूं. वो लोग जो नहीं है. तो पीपल आर स्पिरिचुअली लेजी. तो ये भी हमने देखा. ये जीवन में अगर मनुष्य जीवन भी मिला अगला टाइम तो कहां मिल सकता है? कहीं भी मिल सकता है. और मनुष्य जीवन मिला और अंधा पैदा हुआ तो पीएल भी नहीं मिलेगा. हेल्थ चेक में रिजेक्ट हो जाएंगे. करेक्ट है कि नहीं? सो कुछ भी हो सकता है. करेक्ट. लोला लंगड़ा कुछ भी हो सकता है. तो मतलब क्या चांस है? अच्छा ठीक है. अलाउद्दीन आया और बोला हाँ भाई आज बोलिए आपका सब इच्छा पूरा कर देता हूँ. देखो अगला जन्म ऑस्ट्रेलिया में चाहिए. लूला लंगड़ा बिल्कुल नहीं. एकदम दिखने में टॉम क्रूज जैसा होना चाहिए. तकड़ा होना चाहिए एकदम फर्स्ट क्लास. पैसा भी होना चाहिए. क्या होना चाहिए? पैसा भी अच्छा खासा होना चाहिए अगला लाइफ टाइम में. बीवी भी अच्छा मिलना चाहिए. मॉडर्न भी चाहिए. सेवा भी करना चाहिए. ठीक है. कमाना भी चाहिए. बच्चों का ध्यान भी रखना चाहिए. खाना भी बनाना चाहिए सवेरे. ओके. ऐसा सब चाहिए रहता ना हम लोगों को. करेक्ट. हस्बैंड भी राम जैसा चाहिए. करेक्ट. ये सब हमारी ख्वाहिशें हैं. ख्वाहिशें. राइट. दीज आर ऑल डिजायर्स व्हिच वी हैव. सो बोलता चलो ठीक है सब हो गया. फिर भी एक प्रॉब्लम है. वो क्या प्रॉब्लम है? रिविजन. ये भी हो गया. अभी क्या प्रॉब्लम है? आई वॉन्ट यूर टू बी एब्सोल्यूट. आई एम टेलिंग यू दिस इज नॉट रिविजन. आई एम जस्ट टेस्टिंग योर कन्विक्शन. नॉलेज कोई भी रटल कर सकता है. आई कैन से सम भगवत गीता वर्स धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र समागीता यू सब चार दिन बयाट करके सब लोग रटा मार सकते हैं. लेकिन जो कन्विक्शन आता है ना वो सोचने से ही आता है. चिंतन मनन से ही कन्विक्शन आती है. यू हैव टू थिंक डीपली. भगवत गीता मतलब हल्का फुल्का नहीं है. लर्न जावा इन 21 डेज ऐसा नहीं है. ओके. सो सोचिए अभी नाउ रिविजन सबके लिए. अगर किसी ने चैलेंज किया आपको आके कल तो वो तो ठीक है यार. अभी तो अच्छा है. अगला लाइफ टाइम भी गारंटी है. चल नेक्स्ट 10 लाइफ टाइम्स आपको मिलने वाला है. तो क्या प्रॉब्लम है? बोलिए. इटरनल हैप्पीनेस. वेरी गुड वेरी गुड. बर्थ डिसीज ओल्ड एज एंड डेथ नेचुरल कैलामिटीज वो सब तो देखा. वो भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया. जन्म मृत्यु और जरा व्याधि आपको खुश रहने नहीं देगा. और आगे क्या है? इंटरनल पीस. ओके. आई एम गोइंग टू गिव यू अ क्लू. मैंने आपको एक वर्स बताया था. मैं आपको वर्स बोलता हूँ लेकिन ट्रांसलेशन आप लोगों को बोलना पड़ेगा. ततश्च अनुदिनं धर्मं सत्यं शौचं क्षमा दया कालेन बलिना राजन् नक्षति आयु बलं स्मृति. पहले बार सुन रहे होगे? ऐसे नजर आएगा. As the Kali Yuga begins, all the like you know the. ऐसे कोई याद नहीं. हाँ. All the four things are decreasing. कुछ याद आ रहा है. कुछ कुछ मेमोरी आ रहा है वापस. यस. जीवन मृत्यु के चक्कर में से निकलना ही नहीं है. मतलब हमें उसमें नहीं वो तो है. लेकिन और आगे एक बैड न्यूज है. और एक बैड न्यूज दे देता हूँ. ठीक है. मैं नहीं बोल रहा हूँ. भागवतम में लिखा है जैसा जैसा ये कलयुग बढ़ते जा रहा है ना तो क्या होने वाला है? धरती माँ जो है अनाज बंद हो जाएगा. मैं नहीं बोल रहा हूँ. भागवत बोल रहा है. भगवान ने बोला एज कलियुग का प्रोग्रेस अर्थ विल स्टॉप प्रोड्यूसिंग फूड ग्रेन्स. राइट. विमेन विल लूज देयर चैस्टिटी. मेन विल लूज ऑल सेंस ऑफ मोरालिटी. देयर विल बी थर्ड क्लास एंड फिफ्थ क्लास मेन हु विल कम टू द हेड ऑफ गवर्नमेंट. नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट चलने वाला नहीं है इतना. बिकॉज भागवतम में ऐसा नहीं लिखा है कि यू नो यू विल हैव अ जस्ट रूलर और व्हाटएवर. ऐसा नहीं है. भागवतम में लिखा है जो सबसे निकम्मा होगा वही बनेगा लीडर. क्योंकि लोग उनको इलेक्ट करेंगे. लोग भी निकम्मे रहेंगे. राइट. आयु कम होने वाली है. हमारे दादा परदाओं के दादाओं के टाइम आयु क्या था? व्हाट वाज द एज ऑफ आवर फोर फादर्स? 90-100. बट व्हाट इज गोइंग टू हैपन एज कलयुग का प्रोग्रेस द एज क्या होने वाला है लोगों का? एज इज गोइंग टू डिमिनिश. आगे जाके हम लोग भी 100 साल शायद नहीं जीने वाले. हाउ मेनी ऑफ यू थिंक यू विल लिव 100 इयर्स? कोई नहीं है. राइट. हमारा फाइनेंशियल प्लानिंग भी क्या होता है? माइंड सेट रखा रहता है 80 में जाएंगे. करेक्ट है ना? करेक्ट. फाइनेंशियल प्लानिंग में भी आदमी ऐसी 80 वर्ग. आई डोंट नो हाउ. सबको मैं ऐसे टेस्ट करके पूछा. एवरीवन थिंक 80 मतलब लंबा दीर्घ आयुष. नो पीपल दादा परदादा दे यूज्ड टू लिव फॉर मच मच मोर. बट जो भागवत बोल रहा है वो आज भी सच है. सत्यम ट्रूथफुलनेस चला जाएगा दुनिया से. क्षमा और दया.
क्षमा दया भी कम हो जाएगा आगे जाके कलयुग में। काले ना बलिना राजन नंक्षति आयु बलम स्मृति, बलम स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ भी आगे जाके कम हो जाएगा ऐसा बोला गया है। स्मृति मेमोरी, मेमोरी भी कम हो जाएगा। वाइफ का फोन नंबर बाय हार्ट पूछो तो शायद किसी को याद ना रहे, करेक्ट। तो कलयुग में ये सब होने वाला है। कलयुग में आगे जाके कुछ अच्छा समाचार नहीं है, सूचना नहीं है। ये जगत नीचे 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 ही जाने वाला है। तो अनाज जब नहीं होता है तो आदमी क्या खाएगा? फिर मांस, ठीक है। लेकिन क्या होगा, मांस खाने के लिए किसको किसकी हत्या करनी होगी? एनिमल्स, जानवर। वी हैव टू किल एनिमल्स फॉर गेटिंग मीट, राइट। सो व्हाट विल हैपन, द एनिमल पॉपुलेशन विल आल्सो डिमिनिश। तो उससे क्या होगा, वो भी कम हो जाएगा। उसके बाद कौन किसको खाएगा? इंसान इंसान को खाएगा। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, भागवत बोल रहा हूं। और एवरेज एज ह्यूमन बीइंग्स का 20 साल से कम, उतना ही आयु भी रहेगा। एंड लिखते हैं ह्यूमन बीइंग्स विल बिकम लाइक ड्वार्फ्स, छोटे छोटे। ये सब मैं नहीं बोल रहा हूं, भागवत बोल रहा है। फिर से बोल रहा हूं, कोई ड्रामा करने के लिए नहीं बोल रहा हूं। ये सब शास्त्र पढ़ के हम बोल रहे हैं, ये सब है शास्त्रों में और बिल्कुल जैसा कहा गया है। हम देख रहे हैं सब लक्षण उसी दिशा में, ठीक है। बॉलीवुड में बोलते होंगे कोई शहंशाह आने वाला है जुल्म मिटाने के लिए, कोई शहंशाह नहीं आने वाला है। एक शहंशाह आएगा कलयुग के अंत में। कौन है वो शहंशाह, क्या नाम है? कल्कि अवतार। तब तक हमको रहना है क्या इधर? तो ये दुनिया में इस जन्म में भी हमने क्या खुशी देगा, बहुत बड़ा। ये दुनिया का खुशी जो है वो क्या है, इंटरवल है। दुखों के बीच में जो इंटरवल आता है उसको क्या बोलते हैं, खुशी बोलते हैं। तो यहां वापस आना है किसी को, यहां अगर किसी को वापस आना है तो ये प्रोग्राम की आवश्यकता नहीं है आप लोगों को। जिसको इस संसार में से निकलना है वो लोग आइए प्लीज, और जरूर आना क्योंकि अगर आप सोचोगे इस प्रोग्राम के बाहर कोई मुझे बताएगा, वो नहीं होने वाला है। जो आदमी, जो कृष्ण भगवान ने जो प्रोग्राम अरेंज किया है आपके जीवन में आएगा और आपको इधर बुलाया है, इफ यू देन से दैट नो आई डोंट वांट टू कम, देन भगवान फ्रूट लेके घर में नहीं आने वाले हैं। बेटा आ जाना यार, प्लीज यार, ऐसे थोड़ी बोलने वाले भगवान अपने को। करें वो बोलेगा ठीक है, मैंने तुझे आई शोड यू द एड्रेस ऑफ एल्टोना मेडोज, बट द चॉइस इज योर्स। महाभारत देखा है ना, हमेशा कृष्ण भगवान क्या बोलते हैं, निर्णय आपका है। क्या है कौन सा, क्या था हमेशा बोलते हैं ना, क्या आपने देखा है महाभारत सीरियल? नहीं देखा? हाँ, कुछ तो ऐसा एक हमेशा एक डायलॉग बोलते हैं कृष्ण भगवान, क्या निर्णय आपके हाथ में, ऐसा करके स्वयं विचार करें, स्वयं, हाँ कुछ तो लाइक दैट। तो आपको ही करना है ये, आपका फ्री विल। फ्री विल को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, हिंदी में? आपका इंडिपेंडेंस, आपका स्वतंत्रता, आपके स्वतंत्रता के ऊपर है वो। आप चाहे आए, आना है तो आप आओगे, नहीं आना है तो नहीं आओगे। आप नहीं आओगे तो भगवान को ब्लेम मत करना, बिकॉज भगवान ने आपके दर पे लेके आया है भगवत गीता। अगर आप बोलोगे नहीं मैं बिजी है, उधर है, इधर है, तो भगवान बोलेंगे ठीक है भाई, तू उसी में उलझा रहना, क्योंकि एक दिन क्या होएगा, ये सब कुछ समाप्त हो जाएगा। हम उलझे किस में उलझे रहते हैं, भागवत बोल रहे हैं, मैं नहीं बोल रहा हूं। ये देहपत्य कलात्र आदिशु आत्म सैन्यश्व असत्व आपी, ध्यान से सुनना चिल्ड्रन, नीड अटेंशन प्लीज, प्लीज गिव देम ड्यू अटेंशन। एंड बेचारे लोगों को कितना तकलीफ होता होगा ना यहाँ बैठे, सोचिए आप, बिकॉज दे एटलीस्ट एडल्ट्स दे विल हैव समथिंग, उनको बेचारे को क्या एंटरटेनमेंट है, उसको बेचारे को ऐसे बिठा के रखेगा तो सो आप लोग लेके जाए माता जी के अटेंड ना, हाँ हाँ ठीक है सेटल होने के बाद। कोई लॉलीपॉप वगैरह है तो दे देना, they are too young also to do coloring and they are not too old to sit here also, they are different in between age. So what was I saying now? Ye bahut important point tha, ha sir, main bhagavatam ka dusre adhyay se aapko ek shlok bata raha hu. Kya shlok hai? Dehapatya kalatra adishu atma sainyeshwa asatva api tesham pramatto nidanam pashyan api na pashyati. Dhyan se sunna, yahan wahan apna concentration bhatakne mat dena, क्योंकि ये संसार में जब भी भगवत गीता का कथा होता है ना, मन क्या करता है, उस विषय से कहीं घुमा के ही लेके आता है अपने को, पूरा दुनिया घुमाता है, ठीक है। बट प्लीज ध्यान में, बिकॉज ये अगर छोड़ गया ना, दोबारा नहीं मिलेगा ये अपॉर्चुनिटी, मैं आपको गारंटी देता हूँ, नहीं मिलेगा ये अपॉर्चुनिटी। हर एक आदमी नहीं है, किसी को कोई पड़ी नहीं है किसी की यहाँ पे, करेक्ट। कोई दोस्ती भी करता है तो क्या करता है, फेसबुक फ्रेंड, ये फ्रेंड, वो फ्रेंड, और क्या बात करते हैं हम लोग कहाँ जाके, व्हाट्स योर सन डूइंग, व्हाट्स योर चाइल्ड डूइंग, माय चाइल्ड इज डूइंग, माय चाइल्ड इज डूइंग दैट, यही चलता रहता है हर टाइम, करेक्ट। ये क्या बेमतलब का है, सब मरने वाले हैं एक दिन, बराबर है ना।
सब मरने वाले हैं। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, भागवतम बोल रहा है। क्या बोल रहा है भागवतम? देह अपत्य कलात्र आदिशु आत्म सैन्यशु असत्व आपि तेषम प्रमत्तो निधनम पश्यन आपि न पश्यति। उसका मतलब क्या है? देह मतलब क्या? बॉडी, शरीर। अपत्य मीन्स बच्चे, कलात्र वाइफ, आदिशु, आदि मतलब क्या हिंदी में? एक्सेट्रा, आदि आदि। देह अपत्य कलात्र आदिशु आत्म सैन्येश्व असत्व अपि। आत्म सैन्य मतलब क्या? सोल्जर्स। सोल्जर का काम क्या होता है? टू प्रोटेक्ट। बोलते क्या बोलते हैं? असत्व। असत्व मतलब क्या? हाँ, असत्व मतलब दैट विच इज नॉट, विच कैन नॉट गिव यू परमानेंट प्रोटेक्शन। देह अपत्य कलात्र आदिशु आत्म सैन्यश, ये जो सैन्य है ना, सोल्जर्स, कौन कौन सोल्जर्स है? माय वाइफ विल प्रोटेक्ट मी, माय हस्बैंड विल प्रोटेक्ट मी, डेफिनेटली। कुछ भी हो जाए मेरा करण अर्जुन आएगा, मेरा करण अर्जुन आएगा। कोई करण अर्जुन आता नहीं है, मूवी में आता होगा वो, बराबर है, राइट? तो दीज पीपल आर नॉट गोइंग टू प्रोटेक्ट अस। इफ यू थिंक दे विल प्रोटेक्ट अस, वी आर इन इल्यूजन। नोबडी कैन सेव अस। कुछ बीमारी आ गया, कोई बीवी कुछ नहीं कर सकती है, हस्बैंड कुछ नहीं कर सकता है, हाथ पे हाथ धरे बैठे रहेंगे हम लोग, बस कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है? तो इसके लिए क्या बोलता है? ये सब पे निर्भर करके पूरा मेरा जीवन बहुत खुश रहेगा, अभी बच्चों को सब सेटल कर देंगे अच्छा से, ऐसा सोच के हम लोग जीवन बिताएंगे। तो एक दिन ऐसा धक्का मिलता है, उसके बाद फिर समझ में आता है, ये बाप रे, ये संसार ऐसा नहीं था जो मैंने सोचा था। मैंने तो बड़े बड़े सपने देखे थे, सब बिखरते नजर आ रहे, ठीक है? तो ये संसार का, ये संसार भगवान ने ऐसा बनाया है। आप बोलोगे ये गलत है, ऐसा नहीं बनाना चाहिए, तो भगवान बोलेंगे मैंने नहीं किया ये सब, ये सब तुम लोग ने किया है संसार में आके। मैं तुम लोगों को इस संसार में इसीलिए भेजा, तुम लोग सब मेरे साथ थे पहले, वी वर ऑल रेसिडेंट्स ऑफ द स्पिरिचुअल वर्ल्ड ओरिजिनली। हम सब एक्चुअली भगवान के बंदे हैं। एक जगह है जिसका नाम है वैकुंठ। वैकुंठ ऐसा जगह है जो भगवान का धाम है, जहां पे जन्म मृत्यु जरा व्याधि नहीं है। हम सब एक साथ वहां पे हमेशा खुश रह सकते हैं। तो भगवान ने क्या बोला? मैंने जेल बनाया है ये, जिसको वहां पे जिन्होंने नौटंकी रचाया उन लोगों के लिए मैंने क्या किया? आई हैव मेड अ जेल फॉर ऑल द मिसक्रिएंट्स, राइट, हु डिड नॉट वॉन्ट टू लिव कोऑपरेटिवली विथ मी। तुम लोग ने मेरे से मुंह फेर लिया तो मैंने तुमको यहां भेजा, और यहां भेज के माया के जाल में डाला। क्यों? क्योंकि हम लोग वहां पे क्वेश्चन किया, भगवान तू ही क्यों भगवान है, मैं भी अपुन भी राजा है बाप। भगवान बोला ठीक है, तेरे को अपना राजा बनना है ना, तो तू इस धरती में जा, मैं तुझे ऐसे माया में डालता हूं कि तुझे लगेगा तू ही सब। मैंने अपने मेहनत से ऐसा खड़ा किया है ये संसार, मैंने सब किया है अपने बलबूते पे, राइट? अपने बलबूते पे हम कुछ कर भी सकते हैं क्या? अगर भगवान ने ऑक्सीजन रोक दिया तो यहाँ का पहलवान भी गिर जाएगा। ऑक्सीजन वो पहलवान बनाता है, करेक्ट? तो अपने बलबूते से हम क्या कर सकते हैं? उस दिन मैं एक लेक्चर सुन रहा था किसी का, तो किसी ने सवाल पूछा, एक स्वामी जी से सवाल पूछा, बोला स्वामी नाउडेज साइंस हैज एडवांस्ड, राइट? बोला ठीक है, एंड कुछ तो ऐसा बताया आगे जाके 50-100 साल के बाद क्या होगा, मिट्टी से कुछ कुछ करके क्या करेंगे, बच्चा आएगा मिट्टी से, मतलब मां की जरूरत नहीं है, मिट्टी से बच्चा आएगा। ऐसा तो होने वाला नहीं, आपको मालूम है, मुझे मालूम है, फिर भी ये आदमी ने लॉजिक बताया ऐसा भी हो सकता है साइंस में। तो संत ने क्या बोला उनको? बोला मिट्टी पहला किससे, कहां से आया? मिट्टी से आप बच्चा पैदा करो, मिट्टी पैदा कर सकते हो आप लोग। तो आप किसी भी रुख से देखो, आप भगवान को नजरअंदाज नहीं कर सकते हो। ह्यूमन बीइंग कैन ओनली मैन्युपुलेट द इनग्रेडियंट्स विच हैव ऑलरेडी बीन प्रोवाइडेड इन मटेरियल वर्ल्ड, ही कैन नॉट क्रिएट एनीथिंग। जो इंसान है ना, वो सिर्फ जो यहां पे है उसको एक एक रूप से दूसरा रूप में बना सकता है, सेल फोन बना सकता है, लेकिन धरती कहां से बनाएगा आदमी, मट्टी कहां से पैदा करेगा? फल आदमी फल उगा सकता है आदमी, लेकिन फल बना सकता है आदमी नहीं, करेक्ट? सो ये सबसे हमको ध्यान में आना चाहिए कि कोई तो है ऊपर, और वो लेकिन कौन है वो हमको पता नहीं है। लोग सिर्फ बोलते हैं हाँ है कोई तो है ऊपर, हे ऊपर वाला, हे परवरदिगारा, ऐसा सब बोलते हैं हम लोग, लेकिन वी डोंट हैव एनी नॉलेज ऑफ हु दैट पर्सन इज। जब तक भगवद गीता नहीं पढ़ेंगे, जब तक श्रीमद् भागवत नहीं पढ़ेंगे, वो ज्ञान कैसा आएगा कि भगवान है कौन?
आखिर में, राइट। सो भागवतम भगवत गीता में कृष्ण भगवान खुद बोलते हैं मैं स्वयं भगवान हूं यार, एंड क्या करते हैं, सिर्फ ऐसे बोल दिया मैं भगवान हूं। क्या किया उन्होंने, प्रूफ कैसे किया, विराट रूप। आज के दुनिया में नाम विराट होता है लेकिन रूप विराट नहीं होता, करेक्ट है ना, वो सिर्फ भगवान ही है जो विराट रूप बता सकते हैं। तो भगवान ने काफी बता दिया कृष्ण भगवान ने, और अर्जुन को बोला भी, अर्जुन मेरा एक धाम है उसको क्या बोलते हैं, वैकुंठ धाम, वहां एक बार जो आया वो आपको फिर से इस मृत्यु लोक में आने की आवश्यकता नहीं है, वहां सब लोग हमारे फैमिली के साथ खुश रह सकते हैं, लेकिन सबको जाना चाहिए, लेकिन आप जाइए ना, मैं बाद में आता हूं, हाँ ठीक है कितना जन्म लगेगा, करेक्ट। तो सबको अगर एक ही दिशा में जाना है, वो एक ही दिशा क्या है, भगवान का धाम। इस संसार में फिर से आने का प्लान मत बनाइए, ठीक है। अभी वो भगवान के पास धाम में जाने से हमको क्या रोक रहा है, हम क्यों नहीं जा पा रहे हैं उस धाम में आज, क्यों बताइए, रिवीजन, मोह माया, ये सब जनरल आंसर है, वो तो आप क्लास बगैर आए भी बोल सकते हैं, वेरी गुड, पागलपन की वजह से हम नहीं जा पा रहे, हम खुद को रोक के रखे हैं। पागल का स्पेलिंग क्या है, पी ए जी ई एल, पी फॉर प्राइड, अहंकार, मुझे सब आता है, तू कौन है बोलने वाला, कृष्णा बाद में आना, इसको क्या बोलते हैं, जो आदमी को आता ना प्राइड आता ना, बस अपने को सब आता है, वो उसको क्या बोलते हैं, प्राइड, अहंकार। ये अहंकार हमको इस धरती में क्या रखता है, बांध के रखता है। अहंकार का ऑपोजिट क्या है, नम्रता, मुझे कुछ नहीं आता, मैं पागल हूं, मुझे कुछ सिखाना, इसको क्या बोलते हैं, और ऐसे लोगों का नंबर क्या आता है, पहले आता है। स्कूल में भी कौन सीखता है, जो प्राउड स्टूडेंट है, टीचर आई नो एवरीथिंग, वो आगे जाता है, या वो जो हम्बल है और सीखता है, करेक्ट ना। तो स्पिरिचुअल लाइफ में भी वही है, ह्यूमिलिटी इज द बेसिस, राइट। ठीक है मुझे नहीं आता लेकिन मैं सीरियसली करने वाला हूं, उसको क्या बोलते हैं, ह्यूमिलिटी। तो हमको अहंकार है, ये अहंकार हमको यहाँ पे रोक के रखता है। देखा जाएगा कलयुग, ठीक है, हाँ मैं आई विल सॉर्ट आउट यार, मैंने पीआर ले लिया, करेक्ट, मैंने इंश्योरेंस पॉलिसी ले ली है, कोई मृत्यु मेरे नहीं आ सकता, योग क्षेम है, LIC का पूरा पॉलिसी है मेरे पास। तो हम लोग ऐसा सोचते हैं, हमको पता ही नहीं है क्या होने वाला आगे। दूसरा क्या है, ए फॉर क्या, एंगर, गुस्सा, ठीक है। गुस्सा क्यों आता है, एंगर कम्स बिकॉज ऑफ मटीरियल डिजायर्स, वो भी चाहिए मुझे, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ठीक है। हमको सब चाहिए होता है लेकिन हमको, हमारा मन हमको लग रहा है यू आर वेरी सिंपल मैन, हिंदी में एक गाना था, जो भी चाहूं वो मैं पाऊं, बस इतना सा ख्वाब है, सुना शाहरुख खान वाला वो वाला गाना, ठीक है। वो क्या बोलता है, सोने चांद का कुछ तो, सोने का महल मिले, बरसने लगे हीरे मोती, बस इतना सा ख्वाब है। तो हम लोग भी ऐसे ही हैं, हम लोग चाहते हैं बहुत कुछ, बोलते हैं कुछ नहीं चाहिए, बस वो विलियम्स लैंडिंग में चार बेडरूम मिल जाए, चार बेडरूम क्यों चाहिए भाई, एक आदमी को रहने के लिए, दो लोग रहने वाले, इंडिया में चार बेडरूम में थे क्या हम लोग, खोली से आए हैं, खोली से, करेक्ट करेक्ट, बट हम लोग को चाहिए रहता है ये सब। दो माला बनाएंगे तो अच्छा हो जाएगा, ऊपर भी वी विल बिल्ड लाइक दैट कोर्टयार्ड, राइट। तो हमको क्या हो गया, हमारा जरूरतें जितना हम पूरे करते हैं, जरूरतें कम होती है बढ़ती है, आप लोग बोलिए, ये मैं बोल रहा हूं आपको, ट्रू और फॉल्स, फॉल्स, कौन बोल रहे हैं, कृष्णा बोल रहे हैं, कृष्णा क्या बोल रहे हैं, अर्जुन द मोर यू ट्राई टू फुलफिल योर डिजायर्स इट इज लाइक पुटिंग वॉटर ऑन द फायर, ऐसा बोला कृष्ण भगवान ने, ट्रू या फॉल्स, वाटर पानी में डालेगा तो बुझ जाएगा ना, कृष्ण बोलते हैं इट इज लाइक पुटिंग फ्यूल, घी डालो आग में तो और आग, जितना तो अभी एग्जाम्पल देता हूं यार, सिगरेट का बहुत तलब है लेकिन कल से छोड़ दूंगा, आज चार पीता हूँ, आज एक पूरा चार पैकेट खत्म करता हूँ, कल से माँ कसम छोड़ दूंगा यार, जो आज चार पैकेट पिया वो कल एक पैकेट पीने वाला है, आपको लग रहा है, सच लग रहा है, चार का क्या होने वाला आगे जाके, आठ ही होगा। जितना हम वी गिव वेंट टू आवर सेंसेस, वी ट्राई टू एंजॉय
वी लूज द एबिलिटी टू लिव सिंपल। ठीक है, कोई ऐसा होता है चार बेडरूम घर के बाद दो बेडरूम घर में गया हो, सो आप रिसर्च कीजिए, आपके फ्रेंड्स को पूछिए क्या बस यार, वेयर यू सी योरसेल्फ 5 इयर्स डाउन द लाइन, ये नाउडेज आई हैव 4 बेडरूम, आई एम थिंकिंग आई एम मूविंग टू 2 बेडरूम, ऐसा कोई बोलता है? कोई नहीं बोलेगा ऐसा, बोले आई आई थिंक आई शुड हैव 10 रूम्स, राइट? सो ये दिल मांगे मोर, ये कौन सा स्क्रिप्ट में आपने ये बराबर बोला, ये तो मैंने बताया भी नहीं, ये सब याद है अपने को। ठीक है, तो जैसा जैसा हम इच्छाओं को पूरा करते जाते हैं, द मोर वी फुलफिल अवर मटेरियल डिजायर्स, इट इज ओनली गोइंग टू बर्न मोर एंड वी विल ऑलवेज वॉन्ट मोर। और अगर नहीं मिला तो क्या आता है? गुस्सा। ठीक है, ये दूसरा टाइप का पागलपन है, पी फॉर प्राइड, ए फॉर एंगर, जी फॉर ग्रीड। ग्रीड मतलब क्या? आपके पास जो गाड़ी है मेरे पास क्यों नहीं है, हिंदी में एक ऐड था, भला उसकी साड़ी मेरी साड़ी से सफेद कैसे, याद है वो ऐड, याद है, भला उसका कार मेरे कार से कैसा, इसको क्या बोलते हैं? ग्रीड। मुझे भी चाहिए अजी, सुनते हो आप भी लीजिए ना, तो इसको क्या बोलते हैं? ग्रीड, लालच, ये भी चाहिए और भी चाहिए और भी चाहिए और भी चाहिए। ठीक है, और उसके बाद क्या है? ई फॉर क्या है? एनवी। एनवी मतलब क्या है? एनवी और ग्रीड में क्या फर्क है? जेलसी एंड एनवी आर डिफरेंट। जेलसी मतलब हाँ उसके पास है मेरे पास नहीं है, ठीक है नहीं है तो नहीं है, मतलब ठीक नहीं है इसके लिए तो ऐसा बोल रहे हैं ना, खुश नहीं है हम लोग, उसकी गाड़ी भी चला। एनवी मतलब मेरे पास नहीं है, भगवान करे जो उसका पास है सत्यानाश हो उसका, इसको क्या बोलते हैं? ईर्ष्या। ये ग्रीड से एक लेवल ऊपर है। Greed means she has what he has, whatever I don't have. Therefore, I also want that. That is greed. Envy means what? How can he have whatever I don't have? Therefore, he should also not have. That is called as envy. ये E हो गया। और last में L. L क्या है? Lust यानी क्या? Hawas. रोना लेला का एक गाना सुनाता हूँ आपको। अब कहाँ प्यार में पाकीज़गी का नामो निशान, जिस्म की भूख है और इसके सिवा कुछ भी नहीं। मैं ही सुनता था आप लोग सब लोग क्या भगवत गीता पढ़ते थे कहां कहां से, मुझे भी सडनली याद है, मैंने सोचा भी नहीं था। रूना लैला मूवी नहीं भाई, सिंगर थी भाई, ही इज द रियल सेंटली पर्सन, बावले हो बावले। ठीक है, ओके, पाकीज़गी मतलब उर्दू में पाकीज़गी मतलब टू लव, सोल टू सोल, रूह रूह, तो पाकीज़गी बोलते हैं। आप कहा प्यार में पाकीज़गी का नामो निशान कहा है, जिस्म की भूख है और इसके सिवा कुछ भी नहीं। अगर मूड है तो मैं ग्राउंड में जा सकता हूँ, कैमरा में भी नहीं गाओ। ठीक है, मैं बहुत सुंदर गाया था उन्होंने गाना, मुझे मतलब वो रजिस्टर हुआ था, क्या मतलब है यार, सिंपल लैंग्वेज, क्योंकि उस समय का जो पोएट्री होता था ना वो ऐसे नहीं चोली के पीछे चुनरी के मतलब जो कलयुग में जो गाना भी बन रहा है बेमतलब का गाना बन रहा है, बेमतलब का, लेकिन उस जमाने में जो बनाते थे क्योंकि सतगुण था उस जमाने में, जो लेखक थे ना वो लोग भगवान के भक्त थे, तो वो लोग जब लिखते थे ना कुछ डेप्थ था उसमें, कुछ मैसेज था लोगों को, आजकल नहीं हो गया, आजकल माइकल जैक्सन बीटिंग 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 आहू, कुछ नहीं है उसके अलावा, सो पूरा संस्कार जा रहा है। तो ये पागलपन, ये जो पांच चीज है, प्राइड एंगर ग्रीड एनवी लस्ट, ये जब तक हमारे हृदय से जाता नहीं है हम भगवान के धाम में ना डाला रोड, यू कैन नॉट कैरी बैटरी, इंटॉक्सिकेटेबल, क्या कंबस्टिबल सब्सटेंसेस, दीज आर नॉट अलाउड इन द एयरक्राफ्ट, सो दिस, ये सब पांच एक्सेस बैगेज लेके हम नहीं जा सकते हैं उस धाम में। समझ में आ गया आपको? अभी बेसिक्स आर क्लियर? ठीक है, अभी आज हम देखेंगे, आपने सीडी देखा है? सीडी कॉम्पैक्ट डिस्क, नॉट सीडी मतलब लैडर में, सीडी मतलब इंग्लिश में सीडी, कॉम्पैक्ट डिस्क देखा है ना? कॉम्पैक्ट डिस्क कैसा होता है? एक बीच में एक डंडा होता है, करेक्ट, और उसके अगेंस्ट क्या होता है? एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक के ऊपर एक, करेक्ट, दैट इज कॉल्ड एज सीडी स्टैंड। ओके, हम जहां रह रहे हैं ना
मटेरियल वर्ल्ड, ये भौतिक जगत जब हम रह रहे हैं जहां पे, वो भी उसी तरह का एक सीडी स्टैंड है। समझ में आया? इतना तक क्लियर है? क्लियर है? अभी वो सीडी स्टैंड में सीडी नंबर 10, सीडी नंबर 9, सीडी नंबर 8, सीडी नंबर वैसा वैसा हो गया, द लोएस्ट सीडी, ओके, दैट इज हाउ द सीडी स्टैक इज देयर। उसमें जो बीच वाला सीडी है, तो सबको भेज रहे हो क्या? अरे वंडरफुल आइडिया, देखिए ये दीपांकर प्रभु का दिमाग है, वेरी गुड। मैं सिंपल रखने वाला हूँ, डोंट वरी, ऐसा कुछ एकदम टेक्निकल क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं आने वाला है आपके पास, ओके, आई एम गोइंग टू कीप इट वेरी सिंपल, ओके, सो डोंट गेट स्कैर्ड, ओके, वैदिक कॉस्मोलॉजी ऐसा मत सोचना, सिंपल रखेंगे। मैं आई टोल्ड यू सिंपल सीडी स्टैक, बीच में क्या है? डंडी है, और उसके अराउंड क्या है? सीडी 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 सीडी। तो हमारा पूरा जो मटेरियल वर्ल्ड भौतिक जगत है वो ऐसे ही बनाया गया है, ठीक है? आपको विश्वास करना पड़ेगा क्योंकि मैं बोल रहा हूं, नहीं कहां लिखा है? कृष्णा ने बोला, कहां पे बोला? नहीं, भगवत गीता में नहीं बोला ये बात, ये श्रीमद् भागवतम में पांचवा अध्याय। Can you show the fifth canto of श्रीमद् भागवतम from there? Just show that book, that's all, that's all, निकाल के बता, fifth canto, ठीक है? ये बुक में लिखा है, ये जिसने पढ़ा उसको कोना कोना चप्पा चप्पा मालूम पड़ेगा कि इस ये पूरा अर्थ, ये पूरा सॉरी यूनिवर्स में कौन सा क्या कहा है, ठीक है? और साइंटिस्ट लोग भी यही कंक्लूजन दे रहे हैं आज, ठीक है? साइंटिस्ट लोग, एक बात मैं आपको पूछता हूं, आप बाकी लोगों को मैंने बताया है, ज्योग्राफी को क्या बोलते हैं हम लोग हिंदी में? बोलिए, भूगोल। गोल वर्ड मतलब क्या? राउंड। तो वो पहले ही, वो जब ही संस्कृत आया तभी उन्होंने बोल दिया अर्थ इज राउंड, और आपके साइंटिस्ट लोग ने 100 साल पहले ही बोला अर्थ इज राउंड, राइट? तो मतलब हमारा जो वेदास है, द वेदास आर सच अ रिच रिपोजिटरी ऑफ नॉलेज, वी हैव नो आइडिया, वी आर जस्ट रिलाइंग ऑन यू नो whatever the Monash University and Melbourne University is telling us, right? They are way behind. Vedas is the richest science, क्योंकि भगवान से आ रहा है। So भूगोल शास्त्र, अभी सुनिए, जो बीच की डंडी है ना उसको बोलते हैं क्या? Anyone? Quiz? किसी को पता है बीच की डंडी को क्या बोलते हैं? मतलब not CD holder, ऐसा मत बोलना, वो मुझे भी पता है। बीच की डंडी को इसमें क्या बोलते हैं? माउंट मेरू। क्या बोलते हैं? माउंट मेरू। ओके, यू विल अंडरस्टैंड, यू हैव डन दैट ममोपात समस्त दुरित क्षय द्वारा பண்ணிருக்கல பூணல் கிணல் போண்டு அந்த மாதிரி, யூ நோ வாட் ஐ அம் டாக்கிங் அபௌட்? யூ கோயம்புத்தூர், யூ ஹவ் நாட் டன் தட் கோயம்புத்தூர்ல, தட் ஹ நெவர், யூ டோன்ட் நோ வாட் ஐ அம் டாக்கிங் அபௌட். ममोपात समस्त दुरित क्षय द्वारा श्री परमेश्वर प्रीत्यम, यू नो, ओके, किसी को पता है मैं क्या बोला अभी? नहीं, किसी को नहीं पता है, अच्छा छोड़ दो फिर। माउंट मेरू, जब भी आप कुछ संस्कार करते हो ना, जब आप खुद भी संस्कार करते हो तो पंडित जी को बुलाते हो, शायद हमने ध्यान से सुना ही हो क्या बोल रहा है, अरे पंडित जी जल्दी करना, हनीमून का फ्लाइट निकलने वाला है, लाइक दैट। पंडित जी क्या बोले, मैया क्या बोले या काली क्या बोले, किसको पता व्हाट क्या बोल रहा है वो, करेक्ट? किसी को नहीं पता, लेकिन मैं बोलता हूँ क्या करते हैं वो लोग। पहला क्या करते हैं? ओम शुक्लाम भरद्रम विष्णु शशिवर्णम चतुर्भुजम प्रसन्न वदनम ध्याय सर्व विघ्न, क्या सब ब्लैंक है ऊपर, शांत है, ये पहला प्रेयर है। बाद में ओम भू हो ओम भुव ओम सुव ओम महा ओम जन ओम तप ओम सत्यम ओम सत्यम ओम तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदया। ये सब तो, ये तो सुना होगा आप लोगों ने, ये सुना है का, राइट? ठीक है, अनुराधा पौडवाल, थैंक्स टू हर, इलेक्ट्रिकल शॉप। ओम भूर्भुवः बोलने का तो ये भी नहीं आता था, थैंक्स टू बॉलीवुड सिंगर्स, ठीक है, ओके। उसके बाद जो बोलते हैं ना, ऐसा एक मतलब यू हैव टू सिट इन सुखासन एंड ऐसे रख के हम लोग क्या करते हैं, वी टेक ये वी इंट्रोड्यूस आवरसेल्फ। वो जो पंडित जी है ना वो बोलते हैं, वो बोलते हैं ममोपात समस्त दुरितेक्षर है, पूरा लंबा है उतना नहीं बोलूंगा मैं अभी, लेकिन वो क्या बोलते हैं, ये मैं जो शुभ कार्य कर रहा हूं, क्या बोलते हैं, शुक्ल पक्षे पौर्णमासे ऐसा सब वो बोलते हैं, एंड बाद में क्या बोलते हैं, दक्षिणायने, बाद में लास्ट में क्या आता है, मेरो हो। तो वो जो पूरा जो मंत्र जो बोलते हैं ना वो लोग, उसका मतलब क्या है, वी आर डिफाइनिंग आवर कोऑर्डिनेट्स एंड वेयर वी आर, बिकॉज हम किसके लिए कर रहे हो, देवी देवताओं के पास पहुंचना भी चाहिए ना, और भगवान के पास पहुंचना चाहिए, हम लोग बोल रहे हैं मैं जो मेलबर्न में विलियम्स लैंडिंग में व्हाटएवर स्काउट स्क्रीट स्ट्रीट में 22वां नंबर में मैं जो बैठा हूं खन्ना जी, मैं ये पूजा कर रहा हूं, तो इसका जो भी बेनिफिट है मुझे देना,
समझ में आ रहा है, वी आर डिफाइनिंग आवर सेल्फ. तो वो जो मुझे पता, मुझे लगा आपको पता होगा मेरू हो, तो वो मेरू, ये मेरू माउंटेन है, तो उसके हिसाब से सब लोकेशन बताते हैं. ठीक है, ये भी बोलते हैं भारत वर्षे भरत कंडे, वो भी बोलते हैं भारत वर्षे, मतलब क्या मैं इंडिया में बैठा हुआ हूँ, गोत्र भी बोलते हैं, करेक्ट, वो सब बोलते हैं. मैं इस लीनियज का आदमी, कोऑर्डिनेट में वो भी आता है ना, मैं कौन से वंश में आ रहा हूँ, कौशिका गोत्रे, राइट, लाइक दैट. सो ये सबका मतलब है, लेकिन हमने कभी इसका ध्यान नहीं दिया, तब तक भूख लगने लगता है. पंडित जी कुछ सवेरे खा के आ सकते हैं क्या, क्या भूखा रहे, अपना ध्यान उधर ही रहता है. और उस दिन क्रिकेट मैच होगा तो पंडित जी गया काम से, पंडित जी चली आ, रोहित शर्मा बैटिंग को आ रहा है, इंडिया टॉस जीता है. तो हम लोग ने कभी ध्यान ही नहीं दिया इन चीजों में, बट यही है वो बोल रहे. ठीक है, ओम भू भूस्व तत्सवितुरण्यम में हो जाना, ओम भूवः ओम सुवः ओम महः, वो सब क्या है, ये सब वो सीढ़ी के अलग अलग, वो माउंट मेरू है ना, माउंटेन मेरू माउंटेन, उसके अराउंड अलग अलग जो दुनिया है ना उसके बारे में बताया. ठीक है, तो हम लोग जो रहते हैं उसको क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, भूलोक. हम लोग जो रहते हैं, द वर्ल्ड वेयर वी लिव इन अर्थ, अर्थ इज इन व्हाट, अर्थ भूलोक नहीं है, अर्थ भूलोक में है, मतलब अर्थ के अलावा भूलोक में बहुत सारे प्लैनेट्स हैं. समझ में आ रहा है आपको, ये याद रखना. तो हम लोग जो है भूलोक में है, भूलोक कहां पे है, पूरा सीढ़ी के स्टैक में कहां पे है भूलोक, बीच में. टोटल कितना है सीरीज है, 14, ये याद रखना, ये सब याद रखना. ठीक है अमित जी, 14 क्विज है आपके लिए. ठीक है, इसके बाद 14 सीडी स्टैक्स, और हम जो है उसको क्या बोलते हैं, भूलो. ये सब आपके मन में बैठना चाहिए. क्यों बैठना चाहिए आप बोलिए, क्योंकि भगवत गीता सिर्फ सुनना नहीं चाहिए, भगवत गीता समझना चाहिए, बराबर है, उसके बाद बोलना भी चाहिए. नहीं तो आपकी सहेली को आप कैसे हेल्प कर सकते हो, उसको छोड़ दोगे जेल में इधर करने के लिए, नहीं ना, फिर कैसा हम दूसरों का परम उपकार कैसा कर सकते हैं हम लोग. सिर्फ धन अपने पास जो है वो अपने पास ही नहीं रखना चाहिए, दूसरों को भी. और ये हाँ क्या हुआ, धन अपने पास, धन नहीं बोल रहा, अच्छा धन, धन नहीं बढ़ रहा, धन बढ़ रहा, और मेरे से भी मत मांगना, आपने बोला था, आपके ऊपर टेस्ट करता हूँ, वैसे भी भगवान ने ना वरदान दिया था ना, मैं अपने सर पे आ गया तो मेरे सर पे हाथ रख दिया, ऐसा नहीं होना चाहिए. नहीं, सो विद्या जो है ना, विद्या बांटने से क्या होती है, बढ़ती है. सो ये बांटिए, और जो ये भगवद गीता किसी और को सुनाता है, भगवान ने क्या बोल रहे हैं, कृष्ण भगवान क्या बोलते हैं, नो अदर पर्सन इज एज डियर टू मी एज दैट पर्सन हु एक्सप्लेन्स भगवद गीता टू अदर्स. तो किसका नंबर पहले आएगा जाने के लिए, भगवान कह रहे ऐसे हो, आपने आशीर्वाद दिया. तो जिसको इस संसार में सड़ना नहीं है ना, उस भगवान को खुश करने का सबसे सरल मार्ग क्या है, किसी को भगवत गीता बताना. भगवत गीता है, आपको लग रहा है कि ये कुछ ऐसा टोपी घुमा रहा है जोक जोक में, मैं सीरियसनेस नहीं छोड़ रहा हूँ भगवत गीता का, दिस इज देयर इन भगवत गीता, मैं आपको बिल्कुल समझाता हूँ. 18 चैप्टर में ये, या इदम परमं गुह्यं मद भक्तेषु अभिदास्यति भक्ति मयि परां कृत्वा मां एवैष्यति असंशयः. पता है सर के ऊपर से गया, इंग्लिश में बोलता हूं. ओके, फॉर वन हु एक्सप्लेन्स, फॉर वन, सब लोग बोलिए, फॉर वन हु एक्सप्लेन्स, द सुप्रीम सीक्रेट टू द डिवोटीज फॉर सच अ पर्सन डिवोशनल सर्विस इज गारंटीड And at the end, he will come back to me. कौन बोल रहा है, कृष्ण भगवान. गारंटी मेरे पास आएगा, जिसने भी भगवत गीता दूसरे लोगों को एक्सप्लेन किया. इसीलिए
आई नो आपको लगता होगा ये क्या यार, ये बार बार यही, अरे फ्री क्लास में आता हूँ तो यही जन्म मृत्यु जरा व्याधि, अरे बहुत पकाया यार बार बार क्या एवरी वीक यही बोल के मारा डालेगा क्या हम लोगों को? आपका मन ऐसा आपको जरूर बोलेगा, लेकिन वो मन को बोला चुप क्योंकि ये मैं क्यों बार बार बोल रहा हूँ, ताकि आपके मन में इतना बैठ जाए ये कि आप बाहर जाके जब बोलोगे, मतलब इतना बार सुना है ना, सुन सुन के आप भी बोलोगे और आपका जगह वैकुंठ आयरलैंड में yes, we are confirming your seat, sir. Means will you have? Shah, Jain. आपका सीट कंफर्म वैकुंठ आयरलैंड. अरे बोलने का पहले बोल दिया बिजनेस क्लास. जो सब लोगों को बोलेगा वो बिजनेस क्लास, जो खुद का ही पास रखेगा भगवत गीता लेकिन अच्छा से करेगा उसको इकोनॉमिक क्लास में ट्रैवल करना, ठीक है? ये याद रखना. नेक्स्ट वर्ड्स, नेक्स्ट वर्ड्स, उसका बाद भगवान क्या बोलते हैं, न च तस्मान् मनुष्येषु कश्चिन् मे प्रियकृत्तमः भविता न च मे तस्मान् अन्य प्रियतरो भुवि. इंग्लिश में बोलता हूं, देयर इज नो सर्वेंट, फिर से, देयर इज नो सर्वेंट हु इज इन द होल वर्ल्ड, देयर इज नो सर्वेंट इन द होल वर्ल्ड who is more dear to me, who is more dear to me than that person, nor will there be anyone more dear. मतलब ऐसे इंसान जो दूसरों को भगवत गीता का पाठ सुनाता है, जो दूसरों को इस संसार से बचाने का प्रयत्न करता है, उसके जैसा दास मेरा कोई हो ही नहीं सकता है, उससे प्रिय कोई हो नहीं सकता. ये कौन बोल रहा है? कृष्ण भगवान बोल रहे हैं. इसीलिए अभी मैं आपको एक बोल रहा हूं सीक्रेट जो मैंने आपको नहीं बताया, ये प्रोग्राम सिर्फ आपके उद्धार के लिए नहीं है. ऐसा नहीं है एक प्रोग्राम एक दिन खत्म हो जाएगा और आप लोग बोले अच्छा अभी ना ऑटोग्राफ लेते हैं सब लोग से बुक में, ऐसा वाला नहीं प्रोग्राम है, ठीक है? स्कूल में बोलते ना लेट्स कीप इन टच में, जो अलुमनाई क्लब बनाएंगे व्हाट्सएप ग्रुप वाला, चलो मर से वो वाला नहीं ये प्रोग्राम, करेक्ट? ये प्रोग्राम के बाद आप सब लोग क्या करोगे, जाके अपना प्रोग्राम करोगे. दिस प्रोग्राम विल इक्विप यू, मेक यू वेरी स्ट्रांग टू गिव दिस नॉलेज टू अदर्स. एंड यू नो क्या होगा, आप ये प्रोग्राम करोगे तो क्या होगा, आपको दूसरों से पत्थर मिलेगा या प्रेम मिलेगा? पत्थर भी मिल सकता है लेकिन ज्यादा से ज्यादा क्या मिलेगा, क्योंकि लोगों का उद्धार होगा आपके वजह से. और आप क्या बने, यू हैव बिकम एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ गॉड. हम क्या बनेंगे, भगवान का एक निमित्त बन जाएंगे हम, तो हमारा सीट गारंटी है. लेकिन बाहर जाके ये बोलने के लिए खुद का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए ना, इसीलिए मैं इतना स्लो धीरे धीरे जा रहा हूं. अभी तक हम लोग ने 10% कवर किए, बहुत है. आप सीखोगे ये मेरा वादा है, ऐसा नहीं कि बार बार वही होगा, लेकिन आपका जो प्रीवियस कंसोलिडेट कर करके उसके ऊपर हम बिल्ड कर रहे हैं, ठीक है? ओके, ठीक है. टाइम क्या हुआ, 8:30 है, समय है. किसी को कोई सवाल है, क्योंकि हम सवाल मैं एंड में रखता हूं तो कोई पूछता नहीं है, क्योंकि तब तक पेट में घंटी बजता है मेरा भी. अभी पूछते हैं, कोई अभी तक जो हमने सीखा उसमें कोई सवाल है किसी को? यस प्रभु जी, गोलोक और ना भूलोक और मृत्यु लोक, भूलोक और मृत्यु लोक सेम, क्या लगता है आप लोगों को? डिफरेंट, सेम, ओके, जस्ट अबाउट डिफरेंट, ओके, ओके, इट्स लाइक सेइंग फ्रूट एंड एप्पल आर दे सेम, fruit and apple are they same? No. Okay. Apple. Okay. You know what's a Venn diagram? Venn diagram पता है आपको क्या है? All apples are fruits. So apple अंदर के, but not all fruits are apples. समझ में आ रहा है? तो आपका सवाल का जवाब. Earth is what? मृत्युलोक. But not everything in मृत्युलोक is only earth. ये पूरा का पूरा मृत्युलोक है. Om Bhur Bhuvah Swa मत जन तप सत्यलोक और नीचे अतल वितल सुतल तलातल रसातल महातल पाताल. ये पूरा जो 14 का 14 प्लैनेटरी सिस्टम जो है ना सीढ़ी में, ये सब क्या है? मृत्यु लोक है.
मृत्यु लोक का मतलब क्या है? मृत्यु लोक मींस अ प्लेस वेयर डेथ इज एनीवे इनएविटेबल, इट इज सर्टन, कुछ नहीं कर सकते हो, बॉडी चेंज करना ही पड़ेगा। जब तक इस अंडे के अंदर हम रहते हैं शरीर धारण करते ही रहना पड़ेगा, कभी इंसान का शरीर, कभी प्राणी का शरीर, कभी भूलोक में तो कभी भूअर लोक में तो कभी स्वर लोक में तो कभी पाताल लोक में, ठीक है। पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम, शंकराचार्य ने लिखा था भज गोविंदम। फिर से इसी संसार में हम लोग घूमते रहेंगे घूमते रहेंगे घूमते रहेंगे, ठीक है। और ये संसार में मैंने क्या बोला, ये संसार झड़ने वाला आगे जाके, ये पूरा का पूरा। तथश्च अनुदिनम धर्मम सत्यम शौचम क्षमादय कालेन बलिना राजन नंक्षति आयु बलम स्मृति, सब कुछ खत्म होने आगे। तो यहाँ पे इस 14 प्लैनेटरी सिस्टम जो है, ये जो भूर भूवर सुवर महा ये सब, यहाँ पे रहने का प्लान नहीं बनाना चाहिए। लेकिन आपका मन में सवाल आएगा, अरे भाई मैं तो सुना स्वर्ग में बहुत मजा आता है, हम लोग बोलते भी है कितने अच्छे इंसान थे, पक्का स्वर्ग लोक की प्राप्ति हुई होगी मिश्रा साहब, ऐसा होता है ना मराठी में, तो हम लोग यही बोलते हैं स्वर्गवासी झाले, कोई मराठी मनी मराठी है नौबड़ी महाराष्ट्र ना, अच्छा छोड़ो फिर आपको समझ में नहीं आया मैं क्या बोला, ठीक है स्वर्गवासी हो गए, हाँ हिंदी में बोलते हैं ना उनका स्वर्गवास हो गया, ऐसा बोलते हैं ना। स्वर्गवास मतलब पता है आपको क्या है, उन्होंने उन्होंने इकोनॉमिक क्लास छोड़ के कहां जाके बैठे, बिजनेस क्लास में। अरे जो फ्लाइट क्रैश होने वाला है उसमें कोई बोलता है क्या फ्लाइट क्रैश होने वाला है, और जो टिकट बिजनेस में थोड़ा तंगड़ी फैला के बैठा है, ऐसा कोई होता है क्या, कोई ऐसा सोचता है? बोलते हैं ब्रेस फॉर इंपैक्ट, ओके दैट टाइम यू डोंट कैन आई गो टू बिजनेस क्लास एंड ब्रेस फॉर इंपैक्ट, ऐसा कोई सोचता है? क्योंकि वहां भी मृत्यु लोग है भाई, कहां बच के जाओगे, थोड़ा और आराम है वहां पे, कहां पे स्वर्ग लोक में। स्वर्ग लोक इज अ प्लेस वेयर देयर इज मोर मटेरियल एंजॉयमेंट देन व्हाट इज अवेलेबल इन द भूलोक, बट आ ब्रह्म भुवना लोक पुनः आवर्तिनो अर्जुन, माय डियर अर्जुन कृष्ण भगवान बोल रहे हैं तू किधर भी जा ऊपर पुनरावर्तन मतलब पुनः वापस तेरे को इधर ही आना पड़ेगा, कहां पे इस धरती पे, क्योंकि ये धरती कर्म भूमि है, दैट इज हाउ भूलोक इज डिफरेंट फ्रॉम अदर, दे आर ऑल मृत्यु लोक लेकिन भूलोक इज कर्म भूमि। भूलोक क्या है, कर्म भूमि है, जहां पे हम कर्म करते हैं उसको क्या बोलते हैं भूलोक, जहां पे हम कर्म भोगते हैं उसको क्या बोलते हैं बाकी सब, और यहां भी भोगते हैं वहां भी भोगते हैं और नीचे भी भोगते हैं, ठीक है। भोगतने के लिए 14 प्लैनेटरी सिस्टम्स, लेकिन कर्म करने के लिए यहां पे, ठीक है, इसके लिए इसको क्या बोलते हैं कर्म भूमि। यहां पे जो कर्म करते हैं कैसे कर्म करते हैं हम उसके हिसाब से हमारा नेक्स्ट या वहां या समझ में आया इतना अभी तक, ठीक है। अभी नेक्स्ट थिंग, ओके सीढ़ी है बहुत सारे हैं, बोहु ऊपर का सीढ़ी को क्या बोलते हैं, चलो बयान करते हैं, बोहु भुवर स्वर सुवर में स्वर सुवर लोग यहां पे ऑस्ट्रेलिया में देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। स्वर लोक, स्वर मतलब स्वर्ग का शॉर्ट फॉर्म स्वर्ग लोक, ओके वही स्वर लोक है, ठीक है, ओके वापस भू भुवर स्वर लोक महत जनह महत हाँ जनह धन तप तप एंड उसके बाद सत्य लोक। अभी ये सब ये जो ये सब हमारे ऊपर है नीचे ऊपर ऊपर है, जो जो ऊपर है उसको क्या बोलते हैं दिव्य स्वर्ग, क्या बोलते हैं उसको दिव्य स्वर्ग, याद रखना याद रहेगा अगला क्लास में, दिव्य भारती बोलेंगे तो सबको याद दिव्य स्वर्ग बोलेगा तो किसी को याद नहीं रहेगा, दिस इज कॉल्ड एज व्हाट दिव्य स्वर्ग, ठीक है। सो ये जो बीच का सीढ़ी आपके उसमें भी आप देख सकते हो ऊपर जो है ना धरती के अर्थ के ऊपर उसको दिव्य स्वर्ग बोलते हैं, और उसके नीचे जो है उसको क्या बोलते हैं ऊपर स्वर्ग तो नीचे क्या
दिव्य नर ये बात बराबर है या नीचे क्या है, नीचे भी स्वर्ग बोलते हैं उसको, लेकिन कौन सा स्वर्ग? बील स्वर्ग, याद रखना मैं जो ये बोल रहा हूँ, बील स्वर्ग, बी आई एल ए, बीला, बील स्वर्ग, बीला ने बील स्वर्ग, दिव्य स्वर्ग, और नीचे जो है उसको क्या बोलते हैं? बील स्वर्ग। बहुत टेक्निकल तो नहीं हो रहा ना आपको, मजा तो आ रहा है ना? ठीक है ठीक है, इसके थोड़ा हल्का भी करेंगे बीच में। हाँ बोलता हूँ इंग्लिश में ट्रांसलेशन, दिव्य स्वर्ग इज कॉल्ड एज अपर हेवनली प्लैनेट्स, दिव्य स्वर्ग इज कॉल्ड एज व्हाट? अपर हेवनली प्लैनेट्स, एंड बील स्वर्ग कर लिया उसको क्या बोलते हैं? ये स्कूल वाला वन, व्हाट इज ऑपोजिट ऑफ गुड बैड, इतना आसानी से 20 मार्क मिलेगा। सबटेरेनियन हेवनली प्लैनेट्स क्या बोलते हैं? सबटेरेनियन मीन्स नीचे वाला, समझ में आ रहा है? ऊपर दिव्य स्वर्ग और नीचे बील स्वर्ग। आप बोलोगे अरे यार क्या बात कर रहे हैं, नानी ने तो बोला था ऊपर स्वर्ग नीचे नरक, ऐसा बोला था? नानी को नहीं पता था, नानी ने भागवतम नहीं पढ़ा करेक्ट ठीक है, तो ऊपर भी स्वर्ग और नीचे भी स्वर्ग, नरक कहाँ है भाई, ये नरक क्या है? बताता हूँ, ये हुआ भूलोक, हम जा रहे हैं अपना सीढ़ी, बीच वाला सीढ़ी, ऊपर क्या है आप लोग बोलिए, नीचे इंग्लिश में नीचे हेवनली प्लैनेट्स हो गया, उसकी नीचे एक जगह है जो कोर्ट है, कोर्ट, अभी कोई गया है पुलिस पकड़ के लाए, कान दो लाफा लगाए, बोला ए चोरी करके रेप करके मर्डर कर चल अंदर, लेके गया उसको, ओके अभी लेके कहां लेके जाता है? फाइव स्टार होटल में लेके जाता है, कहां लेके जाते हैं? जजमेंट के लिए कोर्ट में, अदालत जारी है, तमाम क्या गवाहों के बयान, मुजरिम को हम 302 की सजा देते हैं, नहीं वो कहां होता है ये सब सीन आपने देखा है ना, मुझे माफ कर दो, कहां होता है ये सब? कोर्ट में, कोर्ट में, ये कोर्ट को बोलते हैं पितृलोक, पता है मुझे, आपको नहीं पता था? कोर्ट को क्या बोलते हैं? ये बिल्कुल नीचे है, कहां पे पता है? पाताल के नीचे, उधर बीच में, उधर गिरा तो है पितृलोक, ये इधर है, यहां से 25 मीटर ऊपर, इंडिया में पूछेगा बोलेगा किधर है भाई पितृलोक, आगर स्वागत जाते हैं आप लोग, ओके, तो उधर ऊपर है पितृलोक, दैट इज द प्लेस ऑफ व्हाट? जजमेंट, मरने के बाद वहां, और वहां से एलोकेशन होता है, ईना पाताल लोक, तीना स्वर्ग लोक, राजू फिर से जाओ काम कर कर्मभूमि, राइट, लेकिन हाँ कर्मभूमि आपसे लिया, हाँ जा आपसे ले जाओ, ठीक है, तो एलोकेशन होता है वहां पे, ठीक है, I'm just trying to make it lighter. It's not that light. If you read it, you'll get scared actually. Okay? Srimad Bhagavatam. It's very scary. Especially jo niche ho raha hai wo hellish planets mein. Okay. So, ye hua earth. Ye beech mein hai. Okay? Upar divya swarg. Niche bira swarg. Uski niche yahan pe jo hai na intestine jaisa dikh raha tha. Either, either somewhere here will be pitrlok. Okay? The place of, sorry, जजमेंट, मास्टर जी जैसा लग रहा हूं, द प्लेस ऑफ जजमेंट, वहां से एलोकेशन होता है, जैसा फॉर एग्जांपल हम कंपनी ज्वाइन करते हैं ना एज अ फ्रेश इंजीनियर, मुझे याद है अभी भी, मैं लार्सन एंड टुब्रो करके कंपनी, मैं भी मैकेनिकल इंजीनियर था, लार्सन एंड टुब्रो में ज्वाइन किया, दे साइड ओके परमेश्वरन रामचंद्रन अन्ना यूनिवर्सिटी, ओके यू गो टू प्रोडक्शन डिपार्टमेंट, जगन्नाथन बॉम्बे यूनिवर्सिटी, गो टू यू नो प्लानिंग डिपार्टमेंट, तो क्या करते हैं मेरिट के हिसाब से क्या करते हैं एंड इंटरव्यू के हिसाब से दे रहा हूं, ये किधर बैठेगा, ओके खन्ना जी सेल्स डिपार्टमेंट, ओके यू क्वालिटी कंट्रोल, ऐसा एलोकेशन होता है, तो वहां पे क्या होता है
एलोकेशन होता है, तो अपना नेक्स्ट कहाँ जाना है भाई, उसको पितृलोक में वो जजमेंट होता है, पितृलोक में कौन बैठा हुआ है जजमेंट देने के लिए? थैंक यू वेरी मच, यमराज जी का जगह ऑफिस, उनका ऑफिस है, उनका ऑफिस वहां पे, ठीक है। अभी पितृलोक से हमेशा सब लोगों को ये नहीं बोलेगा, ठीक है, तू ये स्वर्ग जा, तू वो स्वर्ग जा, तो सब लोग बोलेगा मजा है यार, यमराज सब स्वर्ग में ही जाना है, ठीक है भाई, भले ही कुछ स्वर्ग लोग ग्राउंड फ्लोर में रहेगा, उसमें क्या है, बेसमेंट में भी अच्छा लगता है ना, स्वर्गीय है ना, ये भी स्वर्ग है, ये भी स्वर्ग है, मजा आएगा। नहीं, पितृलोक के नीचे एक जगह है, उसको क्या बोलते हैं? नरक। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? हेलिश प्लैनेट्स। कितने हैं? 26। ये पूरा प्लैनेटरी सिस्टम धीरे ज्यादा है, 26 है वहां पे, ठीक है। इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए, मिले या लिखे ऐसा नहीं बोलता, अधिक जानकारी के लिए गरुड़ पुराण पढ़े, गरुड़ पुराण को पढ़ते हैं, करेक्ट, लेकिन गरुड़ पुराण को ऑफ अवर्स में पढ़ने का, आज भी पढ़ने का, मकलूम तो पढ़ना चाहिए, क्या है वो, जो गया उसको गरुड़ पुराण पढ़ के क्या फायदा, वो तो गया, वो तो उधर उधर बैठा रहेगा, वो ऑफिस में, करेक्ट, पितृलोक में, जब जिंदा है तब पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो गरुड़ पुराण में पूरा वर्णन है कि हर एक हेलिश प्लैनेट में कितना मजा आता है। मैं उसका वर्णन नहीं करूंगा क्योंकि आप लोगों को प्रसादम लेना है, अभी आपका भूख चला जाएगा, तो मैं नहीं बोलने वाला उसके बारे में, लेकिन बोलता हूँ बहुत बदतर है, ठीक है। वहां पे जो नदियां है ना, नदियां, इट इज मेंशन हर एक चीज, द ओशन इज मेड ऑफ ब्लड पस, अभी आगे मैं बोलने को बोला, ठीक है, हेयर ऐसा वाला, ठीक है। एंड अभी आप बोलोगे एक मिनट, तूने तो फंडा बताया भगवत गीता का, तूने तो बोला शरीर तो मैंने यहाँ पे छोड़ दिया, तो मैं तो आत्मा हूं, मैं तो वहां गया, तो आत्मा को क्या कर सकता है यमराज नरक लोक में, ऐसा बोलोगे नहीं आप, आत्मा को तो, अरे भगवत गीता में तो भगवान ने बोला आत्मा को जला नहीं सकता, आत्मा को तो कुछ नहीं होता है, दर्द आत्मा से होता है या शरीर को होता है, शरीर से आत्मा को होता है, शरीर नहीं तो काहे का दर्द, ऐसा आपको लगेगा। इसीलिए भागवतम में बहुत क्लियरली लिखूंगी, मुझे भी ये सब सवाल आया, लॉजिकल क्वेश्चंस, राइट, क्लियरली वर्णन दिया गया है, आपको एक टेम्पररी शरीर मिलता है, क्या मिलता है? टेम्पररी शरीर, ओके, लाइक कभी कभी जाते हैं ना कहीं पे टेम्पररी, हो किधर बोट में जाते तो टेम्पररी रेनकोट नहीं देते, बाद में बोलते यार यू हैव टू पुट इट इन द बिन, या वो थिएटर में जाते तो गॉगल देते ना थोड़ी देर के, टेम्पररी 3 डायमेंशन गॉगल, बाहर जाते हैं तो फेंक के जाना होगा डब्बे के अंदर, राइट, वैसा वी गेट अ टेम्पररी बॉडी, then we get all that, okay, because we have to undergo all the karma, अगर हमने जानवर खाया है तो वहां उसका बदबू उधर लगेगा, so if we eat meat we will have to undergo the same दर्द जो उसको हुआ था, तो ये सबका punishment है, don't worry, आप लोगों के लिए नहीं applicable, जो लोग ने ये धारण कर लिया है उनके लिए वो जगह है ही नहीं, हो ही नहीं सकता, उनको यमराज का चर्चा भी नहीं, उनको पितृलोक भी नहीं जाना पड़ेगा, दैट इज अ गुड न्यूज, क्या हुआ? चाय मीट खा लो, चाय मीट खा लो, हाँ मीट खाऊंगा तो, नहीं नहीं नहीं, आपने बोला जिसने ये धारण कर लिया उनको, नहीं जिसने ये धारण करे वो खाएगा नहीं ना, ठीक है, बट अगर पहले खाया, हाँ आपको कुछ नहीं होगा, आपको प्रोग्राम में क्यों बोला, नहीं तो हम लोग बोलते थे हो गया ना, कुछ नहीं हो सकता, मत आना, मैं कुछ नहीं कर सकता, कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं बोलने वाला, जिसने कृष्ण का शरण ले लिया है, कृष्ण भगवान क्या बोलते हैं, सब लोग बोलिए साथ में, सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज, अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः, कौन बोल रहा है, क्या बोल रहे हैं, अर्जुना टेंशन मत ले, पाप किया है ना, उल्टे सीधा काम किया है ना लाइफ में, टेंशन मत ले, सिर्फ क्या कर, इंग्लिश में सीधा ट्रांसलेशन बोलता हूँ, अबैंडन ऑल वैरायटीज ऑफ रिलीजन एंड सरेंडर अनटू मी, मेरा शरण ले ले, ओके, I will deliver you from all sinful reaction. Do not fear. डरो मत. क्या बोल रहे हैं भगवान?
अबैंडन ऑल वैरायटीज ऑफ रिलीजन. ये मत बोलो हाँ वो सांप को मारा था तो काला हस्ती में जाके हम लोग सर्प का दोष निकालने वाले जाके तो काला हस्ती में भागे. बकरी मारा तो फिर बकरी का कहाँ है भाई काला से उधर जाके निकालते. ऐसा कहते बैठे तो कहाँ कहाँ जाओगे, एयरफेयर में जिंदगी निकल जाएगा. अरे डेगी नहीं, कृष्ण भगवान बोल रहे कुछ करने की जरूरत नहीं है. अबैंडन ऑल वैरायटीज ऑफ रिलीजन. कोई कर्म कांड करने की जरूरत नहीं है, कोई यज्ञ पूजा तप कुछ करने की जरूरत नहीं है. सिंपली सरेंडर टू भगवान. क्या बोल रहे हैं, गारंटी दे रहे हैं, आई विल डिलीवर यू फ्रॉम ऑल सिंपल रिएक्शन. तुम्हारे जो भी पाप तुमने किया है, मैं वो पाप का जो तुम्हारा स्टोर में रखा है ना जो पनिशमेंट, वो सब मैं अंडू बटन दबा दूंगा. क्या दबाऊंगा, अंडू. रहेगा ही नहीं आपके चार्ट में, आगे के जन्म में आपको अगर लूला रंगड़ा पैदा होना है वो रहेगा ही नहीं आपके चार्ट में. और बाद में क्या बोलते हैं, क्योंकि अर्जुन ऐसा देख रहा था तो क्या बोलते हैं अर्जुन को, डू नॉट फियर, डू नॉट फियर, डरो मत. ये जो पावर है ये सिर्फ कृष्ण भक्ति में है. ओके बोलिए. तो फिर वो क्यों कहते हैं कि जो कर्म कर रहे हैं उसका तो भुगतान करना पड़ेगा, तो डस दैट हो, ये जो आप बता रहे हैं अभी इसमें क्या वो भी सब ठीक है. ओके अभी एक वर्स बोलता हूँ, मुझे याद है लेकिन मुझे याद नहीं है कौन सा कैंटो में था वो, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ. जबान में आ रहा है केचित केवलाय भक्त्या. ओके आपका आपके पास गूगल है, गूगल है हाँ करो करो. मैं बोलता हूँ, मैं इंग्लिश में बोलता हूँ, केचित मतलब इंग्लिश में टाइप करो, के ई सी आई टी केचित. केचित केचित केवलाय के ई वी ए एल ए वाई ए केचित केवलाय. बाद में मैं समझाता हूँ, जिसके पास फोन नहीं है टेंशन मत लो, मैं सब समझा दूँ. आपको मिल गया वर्ष आ गया, उसको केचित केवलाय बराबर टाइप नहीं किया, आ गया किसी को तो आ गया, आ गया ठीक है. वो वर्ष बहुत बहुत सुंदर वर्ष है. केचित केवलाय भक्त्या वासुदेव परायण अघम धुन्वन्ति कात्सन्येन निहारमिव भास्करा. ओके अभी मैं नहीं पढ़ने वाला हूँ, आप लोग जिसके पास भी है आप लोग ट्रांसलेशन पढ़िए, जो से पढ़िए. इट्स अ मैन विद अ फीलिंग ऑफ पैशनेट अटैचमेंट. इफ अ मैन विद अ फीलिंग ऑफ पैशनेट अटैचमेंट यूनाइट्स हिज माइंड विद कृष्णास फीट इवन वंस, ही विल नॉट सी यमा और हिज एमिसरीज विद नूज इन हैंड इवन इन ड्रीम. Okay, that's a nice verse, but that's not the translation of what I said. That's good, but that's not what I said. Kechit kevalaya bhaktya vasudeva parayana. Barabar se aya ka, pura verse aya. Agam dhunvan se katsen end, dikha ji. I've got a translation. Haan, you've got a translation. Jor se padhi, Amit ji. Only a real person who has adopted complete, unalloyed devotional service to Krishna can uproot the weeds of sinful action with no possibility that they will revive. He can do this simply by discharging devotional service, just as a sun can immediately dissipate fog by its rays. Very good. Okay, मुझे पता है. सुनाई दिया लेकिन समझ में नहीं आया. मुझे पता है. मैं इसलिए बोल रहा हूँ. केचित केवलाय भक्त्या वासुदेव परायणा अघम धुन्वन्ति कात्सन्येन निहारम इव भास्करा. मतलब जब आप दिल्ली में लैंड करते हो, दिल्ली में लैंडिंग की है किसी ने, दिल्ली में, दिल्ली में अक्सर क्या होता है एयरपोर्ट में फॉग. लेकिन दिल्ली में लैंड करना है तो दोपहर को लैंड करोगे तो थोड़ा अच्छा है. क्यों, क्या होता है दोपहर को सन आता है तो क्या हो जाता है, फॉग के लिए कोई जगह रहता ही नहीं. करेक्ट और नो? तो यही वो वर्ष है. निहारा ने वो भास्कर, भास्कर मतलब क्या, सूरज. ठीक है, तो जो फॉग है ना, जो हमारे हृदय के ऊपर जो फॉग जमा हुआ है, किसका, पागलपन, पी ए जी एल, प्राइड एंगर ग्रीड एनवी लस्ट, दैट विच हैज कवर्ड आवर सोल. क्योंकि फॉग में क्या होता है, दिखाई नहीं देता है फॉग के नीचे क्या है. तो हमको ना हमारा हमारा सोल के ऊपर क्या हुआ है, ये सब कीचड़ मैल बैठा हुआ है फॉग के जैसा. लेकिन कृष्ण भगवान जो है ना वो सनलाइट जैसे है. सूर्य नारायण कौन है, कृष्ण भगवान.
सो सन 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 रेज जो होता है ना भगवान का, वो जब ये इल्यूमिनेट करता है ना, इल्यूमिनेट मतलब क्या, जो दीप अंदर, वो दीप की अग्नि जो होती है ना, कृष्ण भक्ति की जो अग्नि, उससे क्या हो जाता है, वो फॉग पूरा हट जाता है, पूरा अनर्थ निकल जाता है, निकल जाता है। मुझे याद है सवाल, हमने कुछ उल्टे सीधे काम किए हैं तो हमको जो पाप आगे आने वाला, जो भुगतने वाले हैं, वो चला जाएगा क्या, ये इनका सवाल था, या वो भुगतना ही पड़ेगा? 100% वो चला जाएगा, लेकिन आपको और एक खुशखबरी देता हूं, वो सिर्फ आपका पाप का रिएक्शन भी नहीं, लेकिन आपकी पाप करने की क्षमता ही चली जाएगी। नहीं तो क्या होगा, दारू पिया स्ट्रीट में जाके दो लोगों को मार दिया, पुलिस बोला है काय काय क्या चल रहा है, चल अंदर अभी, तो लेके गए अंदर, 2 साल काटा, बाहर आके वापस किया, फिर से वही, तो क्या हुआ, सजा मिल गया लेकिन परिवर्तन नहीं हुआ। पनिशमेंट वॉज देयर बट ट्रांसफॉर्मेशन वॉज नॉट देयर, एंड दैट इज व्हाई आई सेड ट्रांसफॉर्मर। दिस इज अबाउट ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द हार्ट, ऑफ द कॉन्शियसनेस, चित्त की शुद्धि। हमारा जो मैन है ना, जो गंद गंदा चीज जो है, अहंकार, गुस्सा, लालच, हवस, ये सब निकाल देगा क्या, कृष्ण भगवान के चरण लोगे तो, ठीक है, सरेंडर, मुझे शरणागति करो। लेकिन ठीक है, तो क्या होगा, इससे जो पाप का जो सजा मिलने वाला है, ना ही वो निकले, लेकिन पाप करने का जो प्रवृत्ति है, द प्रोक्लिविटी और द इंक्लिनेशन टू सिन ऑल्सो गोज अवे। एंड भगवान क्या बोलते हैं, ऑल सेंटली क्वालिटीज विल डॉन अपॉन सच अ पर्सन। आपके ऊपर पूरा संतों का जो गुण है वो आपके हृदय के अंदर आ जाएगा। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, भागवतम बोल रहा है, ठीक है। फाइनल क्लास क्लोजर आज के लिए, 8 ही मिनट बाकी है। यस क्वेश्चन प्रभु जी, 1 मिनट है अभी आपका लास्ट सवाल, आज का लास्ट। अभी आप पूछोगे ये सरेंडर सरेंडर क्या है, ये सरेंडर आप लोग क्यों हंस रहे हो, मुझे समझ में नहीं आ रहा है, क्यों ऐसा हंस रहे हो आप लोग, गाना याद है, ऐसा कोई गाना है क्या? तो मैं तो देखता नहीं था, मुझे पसंद नहीं, मैं तो संत हूं, आपको पता है मेरा कौन सा गाना गया। ये सरेंडर सरेंडर क्या है, ये सरेंडर सरेंडर, इसमें करना क्या होता है भाई, ये सरेंडर में आपको जाना होगा वन में, फॉरेस्ट में, नौकरी छोड़नी होगी। ट्रू और फॉल्स? बेटा त्याग कर देना सब कुछ, पैसे मुझे दे देना, सब त्याग कर देना, करना पड़ेगा ऐसा? नहीं करना पड़ेगा, बीवी को छोड़ना पड़ेगा, पति को छोड़ना पड़ेगा सरेंडर के लिए, बच्चों का एजुकेशन बंद कर दो, व्यर्थ है सब, सब मोह माया है, सब बंद कर दो, करना पड़ेगा? नहीं। पैसे कमाना बंद कर दो, करना पड़ेगा? नहीं, कुछ नहीं करना पड़ेगा। न्यूजीलैंड में वेकेशन जाने का सोच रहे हैं, बंद करना पड़ेगा? नहीं, कुछ नहीं बंद करना पड़ेगा। रसगुल्ला पसंद है, छोड़ना पड़ेगा? नहीं छोड़ना पड़ेगा। अरे फिर क्या है भाई सरेंडर में, क्या करना पड़ेगा सिर्फ बताइए सबको, ये आप बोलिए क्या बात कर रहे हैं यार, ये उधर दिखाई नहीं दिया किसी, इधर दीजिए। This is what is surrender. आप बोलेंगे ये surrender देखो फांके सब खत्म करूं क्या, नहीं ऐसा नहीं, ये वो वाला नहीं है। Surrender मतलब, surrender का मतलब क्या है, surrender में क्या होता है, मूवी में देखा है, वो जा रहा है ऐसा, stop, surrender, कौन बोलता है, पुलिस बोलता है चोर को, surrender, तो क्या करता है, guns down, hands के लिए हम लोग हरे कृष्णा दोनों हाथ तो, उसका एक्चुअली मतलब है दिस मीन सरेंडर, वो देवानंद वाला नहीं है, वो दम मारो दम मिट जाएगा बोलो सो ऐसा पूरा बकवास करके रखा हो देवानंद ने, उसने पूरा मतलब जो संस्कृति देता वही खराब कर दिया हो गाने से, क्योंकि उसने पूरा ऐसा गलत पिक्चर बताया। भगवान का नाम है भाई, यही पाकिस्तान में करता तो उधर ही काट के उसका सारा अलग हो जाता, कोई इंडिया में था बच गया, तो सीरियसली कोई कर सकता है, कोई जरूरत कर सकता है ऐसा पाकिस्तान में, कोई नहीं कर सकता, इंडिया में चलता है, दिस हैपेंस ओनली इन इंडिया, ओनली वन इन इंडिया विल गेट अवे विद ऑल दिस, करेक्ट।
लेकिन उसने किया हो तो इसके लिए ना लोग ऐसा ऐसा मुझे भी पहला मेरा फ्रेंड लेके गया इस्कॉन टेम्पल में, तो मैं लोग हरे कृष्णा हरे, तो मैं तो ऐसा खड़ा था अभी थोड़ी देर का मजा आने लगा कि मैं भी झूमने लगा ठीक है, तो मुझे भी ऐसा लगा कि ऐसे ऐसा नाचूंगा तो लोग क्या बोलेंगे, क्या हो गया भाई तूने भांग पी के, तूने तो नहीं मारा गांजा तो नहीं लिया तूने, इट इज नॉट अबाउट गांजा, द्रौपदी ऑल्सो लिफ्टेड हर hand, then only Krishna came to her. So lifting the hand is symbolic. There is no doubt about it. ऐसे नहीं, इसका मतलब ये नहीं कल जाएगा ऐसे खड़े रहो, वो नहीं है. इसका मतलब क्या है, भगवान मैं उल्लू का पट्ठा हूँ, मुझे कुछ नहीं आता है, लेकिन मुझे एक चीज समझ में आ गया कि तेरा शरणागति लेना है. शरणागति का मतलब क्या है, भगवान का जो इंस्ट्रक्शन है उसका पालन करना. पुलिस ने क्या बोला, सरेंडर मतलब क्या, पुलिस ने बोला सरेंडर मतलब क्या, गन फेंक. तो उसके साथ बोलते मैं गन पॉकेट में नहीं रखता हूं क्या, ऐसा आप नेगोशिएट करोगे पुलिस के साथ, सरेंडर पीछे का पॉकेट में रखता हूं, सरेंडर नीचे फेंक. तो मतलब क्या, सरेंडर मतलब क्या, भगवान का आज्ञा का पालन. तो भगवान ने क्या बोला है, कलयुग का धर्म क्या है, भक्ति के लिए कलयुग में धर्म क्या है, सिर्फ हरि नाम संकीर्तन, कोई और मार्ग नहीं है. आपको लग रहा है कैंडल रख के लाइट को देखते बैठोगे 24 घंटा उससे भगवान मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, आंखों में दर्द होगी और कैंडल का बिल भी आएगा ऊपर से अलग, ठीक है, और समर में जलाओगे तो कंप्लेन भी आएगा. कुछ नहीं होने वाला है कैंडल देखते बैठेगा तो, कुछ नहीं होने वाला है. किसमें ध्यान देना चाहिए, भगवान का नाम पे, क्योंकि कृष्ण नाम और राम का जो नाम है ना उसमें इतनी शक्ति है कि पूरा मैल मिटा देगा आपका, सर्फ की धुलाई सबसे पक्की, ठीक है. तो ये ऐसा धुलाई होगा कृष्ण नाम से, आपका जो मैल है पागलपन उसको उखाड़ के जड़ से उखाड़ के फेंक देगा. लेकिन ऐसे नहीं है, अरे 4 घंटे से कर रहा हूं कुछ हुआ ही नहीं है. 4 घंटे से तू माला कर रहा है, कितना जन्म से पाप कर रहा है भाई, टाइम तो दे थोड़ा, ठीक है. और जब माला करता है तो तेरा ध्यान कहां रहता है, मैं बोला ना मैं कैसा माला करता था, मेरा फर्स्ट राउंड कैसा शुरू हुआ याद है किसी को, ये तो याद रहेगा आपको, नॉट उस समय में नेटफ्लिक्स नहीं था, काश होता. मैं जब माला कर, मुझे एक माला दिया था ना, बोले कितना टाइम रहेगा, 7 मिनट, बोला 7 मिनट बाप रे बहुत ज्यादा है. तो फिर बोले नहीं कर कर, बाद में क्या हुआ कुछ तो गड़बड़ हुआ लाइफ में, तो माला करना भी था और बोल भी हो रहा था, तो क्या हुआ बैठ गया, अरे मैं अमिताभ बच्चन और फोन बोलेगा करो मुझे, आपका स्वागत है, चलो माला भी करते हैं, बच्चन साहब का शो भी देखते हैं, डबल मजा है, ठीक है. तो ऐसा माला करने से क्या होगा, क्या होगा, नहीं कुछ होगा, कुछ होगा, सुनो सुनो ध्यान से, ऐसा करने से क्या होगा, पाप धुलेगा, लेकिन कैसा धुलेगा, धीरे धीरे, लेकिन ध्यान से करोगे पाप भी धुलेगा और पाप करने का क्षमता भी निकल जाएगा और ऊपर से भगवान की भक्ति भी लगेगी. समझ में आ रहा है आपको, पाप भी धुलेगा, पाप करने का क्षमता इंक्लिनेशन भी चला जाएगा और ऊपर से क्या होगा, भगवान के धाम जाने के लिए सिर्फ पाप खत्म होने जरूरी नहीं है, भक्ति भी तो आना चाहिए. तो इससे क्या होता है, पहला धीरे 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 क्या होता है, वो होता है पाप धुलता है, उसके बाद क्या होता है, पाप करने की क्षमता जाती है, बाद में क्या होता है, भगवान का प्यार हो जाता है भगवान से. इसके लिए अजय देवगन ने बोला धीरे धीरे प्यार को बढ़ाना है, अपने को भी क्या करना है, माला करके हद से गुजर जाना है. तो ये वो माला है, धीरे धीरे करके क्या होता है, जैसा जैसा माला करते हो कृष्ण भगवान के ओर आपका जो प्रीति है ना प्यार, धीरे धीरे वो प्यार क्या होता है, बढ़ता है. इसीलिए हम ये करते हैं, ठीक है. तो ये करोगे तो आपका जो भी जो पाप जो आगे भी है वो भी निकल जाएगा, पाप करने का क्षमता भी निकल जाएगा, और उसके बाद धीरे धीरे क्या होगा, कृष्ण का प्रेम जागृत हो जाएगा. और कैसे पता चलेगा कृष्ण का प्रेम आ रहा है, क्योंकि आप दूसरे लोगों को जाके भी ये बोलना चाहोगे, क्योंकि आप कृष्ण से इतना प्रेम हो जाएगा आप उनके बगैर रह ही नहीं सकते हो. और जब आप वो स्टेज में आते हो, मैं वो स्टेज में नहीं हूं, लेकिन जब संत लोग ने कहा है जो स्टेज में जब आते हैं ना, तब इस संसार का सब चीज व्यर्थ लगेगा, क्योंकि वी विल गेट व्हाट इज कॉल्ड एज हायर टेस्ट, और उस स्टेज में भय चला जाएगा. क्या चला जाएगा, भय. भय क्यों होता है,
आशा की वजह से होता है। आशा किसकी ओर? जो हमको धोखा देने वाला है उसके ऊपर आशा रखेंगे तो क्या होता है? भय होता है। लेकिन कृष्ण भगवान सदा है तो उनके ऊपर आशा रखेंगे तो भय कभी होगा ही नहीं, तो भय निकल जाता है। ठीक है, इसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे अगले क्लास में, क्योंकि एग्जैक्ट 9 बज गया है। ठीक है, तो हम लोग अगले प्रोग्राम से हम लोग क्या करेंगे, एक माला यहीं पे करेंगे सब लोग। आप लोग खुद उसका अनुभव करें, बाद में खुद आप लोग करें। ठीक है, आपको लग रहा है प्रोग्राम देख के ही होगा ये, तो चलेगा, करो, लेकिन कुछ भी करो, लेकिन करो ये माला, कुछ भी करो। टॉयलेट में बैठ के करना है बोला 6 मिनट में हो जाएगा, तो ठीक है 6 मिनट में करो बैठ के, टॉयलेट में लेके, मैं बोल रहा हूँ टॉयलेट में लेके जाओ। क्यों मैं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ ये भी मैंने बोला, पता है आपको, ये भगवान कृष्ण जब चैतन्य महाप्रभु के रूप में आए ना, उन्होंने बोला ये, क्या बोला? नाम नाम अकारी बहुधा निज सर्वशक्ति स्तत्रार्पिता नियमित स्मरणीय न काला। ये जो चैंटिंग के लिए है, देर आर नो रूल्स एंड रेगुलेशन, ये कहीं भी कर सकते हो, लेबोरेटरी में भी बैठ के कर सकते हो, इसका मतलब ये नहीं है उसको उधर ही लेके जाना, ऐसा नहीं बोल रहा हूं। लेकिन आपको लग रहा है कि आपके पास वक्त ही नहीं है, तो एटलीस्ट बाथरूम में तो बैठ के करो, वहां तो वक्त होगा ना, न्यूज़पेपर मत पढ़ना अंदर जाके, ठीक है, या फोन में मत पढ़ना, राइट, जैसे अपने टीनेज लोग होते हैं ना, बाथरूम में आने को 1 घंटा लगता है उनको नहाने को, उनके अंदर सेलफोन लेके गए अकेले, बराबर है कि नहीं? नहीं कि कॉन्स्टिपेशन नहीं हो उनको, सेलफोन है अंदर, राइट। तो ये कहीं भी कर सकते हो, कभी भी कर सकते हो, कोई नियम नहीं है। लेकिन इसका पूरा फल पाने के लिए क्या कैसा चैंटिंग करना चाहिए, ये हम बताएंगे अगली किस्ती में। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में आइए, हम आपको समझाएंगे। और यहाँ पे हम लोग प्रत्यक्ष इसका अनुभव करेंगे एवरी क्लास। हरे कृष्णा, थैंक यू। नेक्स्ट क्लास वी विल प्रसाद, हम रेडी नो 2 मिनट, तो 3 मिनट का चैंटिंग कर सकते हैं हम लोग। अच्छा 3 मिनट प्रसाद, 3 मिनट एक्स्ट्रा होने वाले, तो हम लोग 3 मिनट का 180 सेकेंड अनुभव करते हैं सब लोग चैंटिंग का। सब लोग, आप सबके पास भीड़ है, जिसके पास नहीं है हाथ में ले लीजिए, हाँ मुझे भी चाहिए, मेरे पास नहीं है, मेरा घर पे रख दिया। ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, ये लाइट को बंद कर दीजिए, सिर्फ आपको जितना, ठीक है, डिम द लाइट्स। हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ तीन मिनट आंख बंद करके अपने लिए ये वक्त देना, ऑफिस के बारे में मत सोचना, बच्चों के बारे में मत सोचना, किसी चीज के, सिर्फ कृष्णा के बारे में, सिर्फ नाम को सुनना इस कान से, आंख बंद करो, नहीं तो यहाँ मन ध्यान जाएगा, वहां से कोई बच्चा भाग के आएगा उधर ध्यान जाएगा, ऊपर कोई मच्छर बैठा रहेगा उधर देखेंगे, किधर भी मत देखना, आंख बंद कर लो, 3 मिनट सिर्फ अपने लिए, दुनिया गया भाड़ में। ठीक है माता जी, रेडी, पीछे चेयर में माला है आपके पास, तैयार, ओके रेडी, प्लीज फास्टन योर सीट बेल्ट, वी आर टेकिंग ऑफ टू वैकुंठ आयरलैंड, हैव अ गुड फ्लाइट, ओके। सुनना, आप जो चैंट कर रहे हो आपको खुद को सुनना चाहिए, ठीक है, जो आपके मन में चैंट कीजिए आपको सुनाई देगा, ठीक है, ओके। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे,
Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, मन भटक गया तो वापस लेके आना मंत्र पे, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna. मुंह से बोलना मंत्र है, नहीं कि मुंह बंद है, मुंह से बोलना पड़ेगा, नाम में जाना पड़ेगा, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण को वापस लेके आइए भगवान के पास, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, थैंक यू, हरे कृष्ण, बहुत अच्छे से चैंट किया सब लोगों ने, वेरी गुड। यहाँ से आपका कितना पाप धुल गया है उसका अंदाज भी नहीं, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, कृष्ण के एक नाम पे इतना पावर है कि जन्म जन्म का पाप धुल जाता है, इतना पाप हम कर ही नहीं सकते हैं जो एक नाम नहीं धुल सकता, धो सकता नहीं। थैंक यू वेरी मच, प्लीज कम नेक्स्ट क्लास। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, महाप्रसादे गोविंदे, नमो ब्राह्मणे वैष्णवे, स्वल्प पुण्य वतम राजन, विश्वासो नैव जायते, शरीर विद्यजा जडेन्द्रियता हे काल, जीवे फेरे विषय सागरे, तारा मध्ये जीवाती, लोभो मय शुदुर्मते, ताके जेता कठिन संसारे,
कृष्ण बड़ो दयामय कोरी भारे जीव जाय सब प्रसाद न दिलो भाय से अन्नामृत पाओ श्री श्री राधा कृष्ण गुण गाओ प्रेमे राखो श्री चैतन्यताय जय निमाय जय निताय जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे राधा वल्लभ महाप्रसादम की जय गौर निता महाप्रसादम की जय